आप सभी का साहित्य अकादमी के इस कार्यक्रम में स्वागत है। ये बहुत ही दुख का विषय है कि हमारे बीच में डॉक्टर अजीज हाजनी साहब आज नहीं है। आप सभी जानते हैं कि वे कश्मीरी भाषा के प्रसिद्ध विद्वान थे, कवि थे और साहित्य अकादमी के कश्मीरी परामर्श मंडल के सम्मानित संयोजक थे। कुछ दिनों से वे बीमार चल रहे थे और उसके बाद अचानक से जब उनके निधन की खबर आई तो सिर्फ कश्मीरी भाषा के ही नहीं, अन्य भारतीय भाषाओं के भी जो विद्वान हैं उन्होंने बहुत ही गहरा दुख जताया। एक साहित्य जगत में एक सन्नाटा सा बिल्कुल छा गया और हमने महसूस किया कि उनको प्रेम करने वाले, उनको सम्मान देने वाले कितने लोग हैं। आज उन पर उनको अपनी विनम्र श्रद्धांजलि देने के लिए यहाँ पर कश्मीरी भाषा के और कुछ अन्य भारतीय भाषाओं के विद्वान उपस्थित हैं। मैं साहित्य अकादमी के सम्मानित सचिव डॉक्टर के श्रीनिवास राव जी से अनुरोध करूंगा कि वे डॉक्टर अजीज हाजनी जी के प्रति साहित्य अकादमी की ओर से श्रद्धांजलि व्यक्त करें। डॉक्टर के श्रीनिवास राव जी, सर प्लीज अनम्यूट कर दें। नमस्कार। First and foremost, I join every staff in Sahitya Academy in conveying our heartfelt condolences to the family members of Dr. Ajiz Hajni ji. We are deeply sad, sorry for your loss, and we also grieve at this moment of sadness as we also have a lost someone who was almost like a family member to everyone in Sahitya Academy. Our prayers to the Almighty to give strength to your family at this hour of grief. What to say about someone like Dr. Ajiz Hajni ji? He was a man of not only a vast mind, but also a large heart, a man of convictions, but soft as a tender flower, scholar who strived till the last moment of his life to take Kashmiri literature and culture beyond the regional boundaries of Jammu and Kashmir, and importantly, he was a humanist. I have been here in the academy for more than 3 decades, and I know personally and very closely Dr. Ajiz Hajni ji for more than 2 decades. He was a man of much accomplishment, published articles and books in Kashmiri and English. He translated books, was a voracious reader and gifted speaker. He was feted and decorated with many laurels, awards and honors in Jammu and Kashmir and at national level. But none of his accomplishments and praises went into his head. Till the very end, he remained practical, compassionate and lively with every being. He had such an astute mind and large enough heart to accommodate one and all, irrespective of their positions in society. Apart from being a lovely human being and a great scholar, Dr. Ajiz Hajni ji remained a student of languages, cultures, literatures, humanity and life itself. It is this humility that endeared him to one and all. It is this humility that brought knowledge and wisdom from every direction to him without him asking. I remember when he was the secretary of Jammu and Kashmir Academy of Art, Culture and Languages, he spent long hours every single day to create a wonderful directory in English of the writers and artists of Jammu and Kashmir. He could have easily commissioned this work to someone, but he wanted to ensure that this directory was completed within the stipulated time and spread to every nook and corner of the world. That was his love and passion for Kashmir, his commitment to work and vision for Kashmiri literature and culture. And the same way, being a convener of Kashmiri Advisory Board in the academy earlier 5 years and again for last 3 years, he was very committed and always used to deliver in timely. He was a friend and philosopher in the times of need to every single young writer in the country, not necessarily within the Jammu and Kashmir state or Kashmiri literature. I can go on. Dr. Ajiz Hajni
was such a man who made deep impact in everyone's life. His untimely death is an irreparable loss to all of us. Let me stop here and request others to pay homage to this gentle giant, a soft-spoken genius from Kashmir. I offer my heartfelt tributes to Hajini ji. Thank you. धन्यवाद डॉक्टर के श्रीनिवास राव जी. अब मैं साहित्य अकादमी के अंग्रेजी परामर्श मंडल की सम्मानित संयोजक डॉक्टर संयुक्ता दास गुप्ता जी से अनुरोध करता हूं कि वे श्रद्धांजलि व्यक्त करें. अनम्यूट कर लीजिएगा. कैन यू हियर मी नाउ? जी. Good morning, everyone. This is a meeting which I am attending with a heavy heart, sad, and to lose a very dynamic member of our General Council and also a very good human being, as Dr. Rao said. And it was a rich experience for me to have worked closely with him also. When on March 27th, 2021, that is about 6 months ago, Dr. Hajini sent me a text asking me to write for his book, which was titled Ajit Hajini, The Man and His Mission. And he also told me that his son and son-in-law were compiling this book, and he wanted me to write a few lines. So I felt deeply honored and humbled, and I had sent him this note. It was, Aziz Hajini is one of the most distinguished members of the General Council of Sahitya Academy. He's not only a fine literateur, but a skilled translator. His command over several languages truly par excellence. Also remarkable are his administrative skills. His lively and intelligent participation in Sahitya Academy meetings is truly noticeable, as he has the ability to solve issues and untangle problems. I ardently hope Dr. Hajini will continue to fare forward and reach new heights of success. I had used the present tense in that message 6 months ago. Who knew that 6 months later, today, I would be using the past tense while referring to Dr. Hajini? Such is the unpredictability of human life. I first met Dr. Hajini in 2017 at the Sahitya Academy office in New Delhi. Both of us had been elected conveners of our respective languages, Kashmiri and English, but we were not at par at all. He spoke English fluently. I could not speak Kashmiri at all. Kashmiri, I always admired the rich resonance of the Kashmiri language spoken by the people of the most beautiful place in the whole world, Kashmir, the Jannat or paradise. In the Sahitya Academy General Council meetings, as I referred to earlier, he would always say that whenever we were very engaged in vibrant debates, he would always declare the General Council to be a parliament of writers. I really was very impressed by that particular phrase that he used. And then a few days later, I received this message. I pray that you and your family is healthy, happy, and safe in the current situation. I request you to follow every kind of precaution and pray for the peace and good health around the world. You are really important to me, and I really care for you. And I want you to care for yourself and your loved ones. Stay safe, healthy, and aware. He asked me to stay safe, but he left us all. And then again, when he, in reference to the workshop that we had conducted together, he invited me to join the workshop, the Northern Board workshop on poetry as a resource person. And then he wrote to me after the workshop was over. That was in November 2020.
He said, I trust your capabilities, expertise, and humanism. Due to my health condition, more burden will be on your shoulders. You know how particular I was about this project during my good days. Its coordination in selection of poets, getting their poetry, getting it translated, and obtaining copyright permissions from 80 poets was an uphill task. Please make this dream project come true and keep me in your prayers. So I would now request Sahitya Academy to carry this dream project forward, and let us all be together again in terms of holding another meeting where I hope the president and the secretary of Sahitya Academy will be able to launch this book. Thank you very much. And I pay my respects to the departed soul. Thank you. Thank you, Sahitya ji. मैं डॉक्टर वनीता जी को आमंत्रित करता हूँ, जो साहित्य अकादमी के पंजाबी परामर्श मंडल की संयोजक और प्रख्यात कवि है. नमस्कार सबको. आज साहित्य अकेडमी का परिवार डॉक्टर हाजिनी जी के हमारे से रुखसत हो जाने के बाद, हमेशा हमेशा के लिए ये संसार छोड़ जाने के बाद इस शोक सभा में हम एकत्र हुए हैं. तो पिछले कुछ दिन पहले टीवी में भी उनका सब मित्रों ने बैठ के एक शोक सभा का आयोजन किया था, इसी तरह बहुत सारे. पर मैं बड़ी हैरान हूँ कि देखो 6 महीने पहले वो कुछ उनका तबीयत ठीक नहीं था, तो उससे पहले उन्होंने अपने बारे में एक बहुत अच्छा बुक जो था, सब राइटर्स और मित्रों से कमेंट्स हैं जो उनके बहुत लोगों ने उनके बारे में लिखा, और जैसे संजुक्ता जी ने अभी अभी बताया कि वो उनसे भी कहा लिखने को, तो हर एक ने ही, बिकॉज वो शख्सियत ही ऐसी थी कि उसके बारे में हर एक ने इतना अच्छा लिखा, इतना अच्छा किताब वो तैयार हुआ. रैना जी ने उसको मेरे को घर भी देने आए. तो ये सारी हमारे पास बहुत अच्छी मेमोरीज हैं हाजिनी जी के बारे में. आप तो सब जानते हैं कि वो कितने उम्दा पोएट, क्रिटिक और ट्रांसलेटर थे. उन्होंने इतनी बहुत सारी वर्कशॉप्स भी ट्रांसलेशन की अटेंड की, और उसमें खुद वो एज अ डायरेक्टर उन्होंने अपना रोल निभाया. हमारे साथ भी नॉर्थ रीजन बोर्ड की 2-3 उन्होंने वर्कशॉप्स भी करी. वो इतने पर्टिकुलर थे, इतने डिसिप्लिन्ड, और हर एक का ध्यान रखते थे कौन सा किसका एनओसी नहीं आया, किसका ये नहीं आया, और अपडेट रखते थे. क्योंकि वो एक राइटर थिंकर होने के साथ साथ एडमिन में भी बहुत पुख्ता इंसान थे, क्योंकि जम्मू कश्मीर की जो आर्ट एंड कल्चर अकेडमी उनके भी वो सेक्रेटरी रहे थे. तो इस तरह से एक अध्यापक भी, उन्होंने हर अपने फील्ड में वो एक कंप्लीट माहिर इंसान है. मेरी उनकी दोस्ती मित्रता जो है वो तकरीबन 23 साल पहले हुई थी साहित्य अकादमी के इसी संस्थान में. तो हम लोग इतनी बातें किया करते थे पोएट्री को लेके, और मैंने देखा कि उनके अंदर जो कश्मीरी भाषा का जज्बा था वो इतना मतलब के इतना पुख्ता था. वो जहाँ भी जाते थे, देश में विदेश में, उन्होंने हर जगह जाकर कश्मीरी भाषा का जो नाम है उसको मेन स्ट्रीम में लेके आया. उनका यही रहता था कि जितनी भी इंडिजिनस लैंग्वेजेस हैं उनके बराबर एक जो संवाद का जो जज्बा था, वो चाहे वो इंग्लिश हो, पंजाबी हो, तो वो एक संवाद की प्रक्रिया उनकी हमेशा चाह रही. उन्होंने बहुत काम किए, हालांकि वो खुद भी उन्होंने 18 के करीब किताबें भी रचना की, और उनकी यही कोशिश होती थी कि हमारा जो लिटरेचर है, जो कश्मीरी लिटरेचर है,
वो दूसरी भाषाओं में ज्यादा से ज्यादा जाए, उसका जो एक राइटर्स के अंदर भी जो नेचर का और जो क्राइसिस का एक क्लैश है वो दुनिया को पता चले कि हम लोग किस तबीयत के इंसान हैं। तो इस तरह से उनका ये बहुत जो जज्बा था, तो हमारे साथ भी जब भी मीटिंग्स हुआ करती थी तो वो इस तरह से आदान प्रदान का जो सिलसिला है बहुत खूबसूरती से किया करते थे। और जब वो बीमार हुए तो मेरा थोड़ा सा उनके साथ व्हाट्सएप पे शुरू शुरू में थोड़ी सी बात हुई, तो उन्होंने खुद ही बताया, वनीता आजकल मेरी तबीयत ज्यादा स्वस्थ नहीं, बात नहीं कर पाऊंगा, तो कभी कभी बस कभी फूलों को पानी देते हुए पुरानी अपनी मेमोरीज मुझे भेजा करते थे। तो उनको उससे पता चलता था कि वो जितना नेचर के करीब थे इसी तरह से मनुष्य का जो नेचर है उसके भी वो इतना करीब थे, इतनी साइकोलॉजिकली हर एक भी दुख को और हर एक के जज्बे को समझ के और बहुत ही एक बहुत ही बुद्धिमानी से अपना वो जो रोल है साहित्य एकेडमी में भी हमारी जो ECGC की मीटिंग्स हुआ करती थी उसमें भी इतना अच्छा रोल निभाया करते थे। कभी भी कोई प्रॉब्लम आती थी तो सब मिलके हम ऐसा इंसान अब हमारे लिए ढूंढना बहुत मुश्किल है। हम हमेशा हमेशा उनको याद करते रहेंगे। वो शारीरिक तौर पे हमारे साथ नहीं रहे लेकिन उनका जो काम है वो हमेशा हमारे साथ रहेगा। और ऐसे दुखद समय में साहित्य अकादमी का परिवार और उनके परिवार को मैं अपना दिल से शोक प्रकट करते हुए यही याचना करूंगी कि भगवान उनको उनकी आत्मा को शांति दे। शुक्रिया मुझे इस समय देने के लिए, अपने भाव व्यक्त करने के लिए आपका बहुत बड़ी धन्यवाद डॉक्टर वनीता जी। अब मैं कश्मीरी परामर्श मंडल के वर्तमान संयोजक डॉक्टर गुलाम नबी आतश जी से अनुरोध करता हूं कि वे अपने श्रद्धा सुमन व्यक्त करें। आदाब सलाम आप सबों के लिए, सुनने वालों के लिए, देखने वालों के लिए। जबां खामोश जख्मों से जिगर गुलपोश है यारो, मेरा सर फर्त घिरिया से वबाले दोष है यारो। डॉक्टर अजीज हाजरी की मौत हमारे लिए एक सदमे जांका से कुछ कम नहीं था। हम अभी उस सदमे से बाहर नहीं आए हैं और ये सदमा हमें बहुत देर तक बर्दाश्त करना पड़ेगा। सब लोग कश्मीर में, कश्मीर से बाहर, बल्कि भारत में और भारत से बाहर भी उन्हें जानते थे। ये जो बरादरी है अदीबों की, शायरों की, दानिश्वरों की, वो सब सोग मनाते रहे हाजनी साहब की याद में। मगर कश्मीर के लिए खुसूसन उमूमी तौर पर एक बहुत ही हमदर्द लिसानी तहरीक का रहनुमा, एक अदीब, तर्जमाकार, एक मुखलिस इंसान, एक मौकिक, नाकिद और कल्चरल एक्टिविस्ट, और सबसे बढ़कर एक मुंतजिम जिसने न सिर्फ कश्मीर में अदबी और लिसानी तहरीक को आगे बढ़ाया बल्कि अगवाई की उसकी, बल्कि वो हिंदुस्तान की तमाम जबानों से प्यार करता था और उनकी तरक्की भी उसका एक लक्ष्य था। जबानों का बायस उसके पास नहीं था और जाती उसको खोने पर हमारे पास अल्फाज ही नहीं हैं कि हम मातम करें, इस मातम से कैसे निकलें। बिशा वो कुछ इस अदा से कि रूठी बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वैरान कर गया। अब हमारे पास उसका मिशन है जिसको हमें चलाना होगा। मेरी रिक्वेस्ट है साहित्य अकादमी के अरबाब इकदार से और तमाम भारत की बरादरी से, अदीबों की बरादरी से, कश्मीर के अदीबों शायरों की बरादरी से कि यकजुट होकर हम अपनी जबानों और कुलम तौर पर भारतीय कल्चर, कश्मीर के कल्चर की उसी तरह आबियारी करें, आगे ले जाएं उसको, जिस तरह जो मकसद
हाजनी साहब का था। हाजनी साहब एक बेहतरीन दोस्त थे और सख्तगीर दुश्मन थे, बड़े शफीक आदमी थे, एक मुखलिस इंसान थे। मेरा उसके साथ कई 40 सालों से ज्यादा ही वास्ता रहा है, हम एक साथ उठे बैठे हैं। और सबसे अहम बात जो है उसमें जो थी वो बेबाक थे, वो हार्ड टास्क मास्टर थे और मुंहफट आदमी थे, आउटस्पोकन थे। साहित्य अकेडमी के ऐवानों में उनकी तकरीरें जो आज भी रिकॉर्डेड हैं उनमें देखा जा सकता है, जब वो बोलते थे तो लोगों की हैरत की हद नहीं रहती थी। उन्होंने जहां जहां काम किया है दूसरे आने वाले लोगों के लिए बड़ी परेशानी हो गई, क्योंकि वो जहां थे कुछ ऐसे काम किए जिनमें जिद्दत थी, जो नए काम किया करते थे, उनका दिमाग एक अदारा था, हर वक्त नया नया विजन आता था उन्हें। उन्होंने कल्चरल अकेडमी के सेक्रेटरी के तौर पर काम किया, स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन जम्मू कश्मीर में डिप्टी डायरेक्टर के तौर पर काम किया, डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन कश्मीर में कल्चरल विंग के इंचार्ज के तौर पर काम किया। जहां जहां उन्होंने काम किया नई नई चीजें ईजाद की जिनका ताल्लुक कश्मीरी जबान, कश्मीरी अदब, कश्मीरी कल्चर के साथ था। अब हम उनके लिए दुआ के बगैर क्या कर सकते हैं, अब हमें चाहिए कि उनके लिए दुआ मांगे और साहित्य अकेडमी में उनके लिए जो अभी एक हमारी मोतवर मोजज मेंबर ने बात बताई कि उनकी किताब अजीज हाजनी मैन एंड मिशन, जिसको हम यहाँ कश्मीर में रिलीज करना चाहते थे, मैं भी चाहता हूँ कि उस किताब को साहित्य अकेडमी में रिलीज किया जाए, क्योंकि वो नेशनल फिगर थे, हम उन्हें कश्मीर तक महदूद नहीं रखना चाहते हैं, वो सारे भारत पर छाए हुए थे। मैं आपको याद दिलाऊं, जब वो झांकियां निकालते हैं वो 15 अगस्त 26 जनवरी को, तो बहसीती सेक्रेटरी कल्चरल अकेडमी उनकी झांकी को पहला नंबर आया था, सदर जमहूरिया ने उन्हें अवार्ड से नवाजा था। मेरा कहने का मतलब है जहां भी गए कुछ नया ही किया, मगर हम क्या करें, हम क्या कर सकते हैं, एक रोशन दिमाग था न रहा, शहर में एक चिराग था न रहा। थैंक यू। बहुत शुक्रिया गुलाम नबी आतिश साहब। अब मैं डॉक्टर रफीक मसूदी साहब से अनुरोध करता हूं कि वे अपने श्रद्धा शब्द व्यक्त करें। सर अनम्यूट कर लें, रफीक नहीं, अनम्यूट नहीं हुआ सर जी। धन्यवाद भाई अनुपम, भाई डॉक्टर राव और जितने भी यहाँ प्रबुद्ध और विख्यात लेखक लेखिकाएं संभवतः होंगी, आपने मुझे समय दिया, आपका बहुत बहुत आभार और बहुत बहुत धन्यवाद। आतिश साहब ने एक शेर पढ़ा, उसका एक अंश पढ़ा, लेकिन वो शेर इस तरह है, बिछड़ा कुछ इस अदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वीरान कर गया। उसको मैंने ऐड किया है थोड़ा तजीन के इसको, कि दिलचस्प वाका है कि 2 हफ्ते पहले एक अजीज दोस्त कौमो जुबान के मफाद पर खुद को कुर्बान कर गया। अजीज हाजनी से मेरी मुलाकात सितंबर 1978 में बांडीपुर में हुई, जहां अदबी मरकज कमराज की जो वार्षिक सम्मेलन होता है उसमें हुई थी, और तब वो भी कॉलेज में थे, मैं भी कॉलेज में था, और ये सिलसिला 42-43 साल का है। और उसमें खट्टी मीठी यादें हैं, कुछ तेज तुरश यादें हैं, लेकिन कुछ चीजें जो बहुत ही मेरे जो साथी हैं अभी बताएंगे या जिन्होंने बताया, लेकिन 2-3 चीजें जो जिनकी तरफ मैं इशारा करना चाहूंगा अगर आप थोड़ा सा मुझे समय दें, वो ये कि हाजनी न सिर्फ एक अच्छा इंसान था बल्कि एक बहुत प्यारा दोस्त भी था। वो यारबाश थे, जिसको फारसी में कहते हैं, उर्दू में कहते हैं, उनको दोस्ती करनी आती थी, दोस्ती निभानी आती थी, क्योंकि दोस्ती करनी आम हम सब करते हैं, लेकिन दोस्ती निभानी बहुत ही कम लोग जानते हैं। मेरे साथ उनका जो वास्ता रहा, चाहे वो साहित्य अकेडमी थी, कल्चर अकेडमी था, दूरदर्शन था,
आकाशवाणी थी या बाकी अन्य जो संस्थाएं हैं, मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर था या जितने बुक ट्रस्ट के थे, मैं समझता हूं कि कश्मीरी भाषा के लिए उनका जो योगदान है वो किसी का नहीं है, क्योंकि कश्मीरी भाषा को इंट्रोड्यूस करने में स्कूली सतह पर, स्कूली स्तर पर ये उनका काम था। लेकिन पिछले कई सालों से हमें ये हाथ से सहने का कुछ आदत सी पड़ गई है। पहले सैफी सोपोरी, उसके बाद रशीद नाजकी साहब, उसके बाद अतीका बहन जी, फिर शुजात बुखारी साहब और अब डॉक्टर अजीज हाजनी साहब, एक के बाद एक झटका लग रहा है हमको। लेकिन मुझे याद है कि हमारे कुछ ब्यूरोक्रेट्स ने कश्मीरी भाषा को स्कूली स्तर पे इंट्रोड्यूस करने की जो फाइल थी वो उन्होंने कहीं छुपा दी थी। मोहम्मद अमीन भट्ट जो अभी वर्तमान हमारे साथ कश्मीर का अदबी मरकज कमराज के जो अध्यक्ष हैं, उन्होंने एक आरटीए के जरिए वो फाइल निकाली। अजीज हाजनी और शुजात बुखारी दोनों की आत्माओं को भगवान अल्लाह शांति दे, उनको जन्नतुल फिरदौस में बहुत ऊंचा स्थान प्राप्त हो, वो फाइल लेके डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, उस वक्त वो मुख्यमंत्री थे, गुपकार रोड पे गाड़ी में बैठते बैठते उन्होंने फाइल पे साइन ले लिया। और इस वक्त अगर स्कूलों में कश्मीरी भाषा पढ़ाई जाती है, कंपटीशन हो रहा है, कंस्ट्रक्शन हो रहा है, या बड़े लोग आ रहे हैं एमए करके, पीएचडी करके, ये अकेले इन तीन चार लोगों का। मैंने भी बहुत किया, आपने भी बहुत किया, जबान साहब ने बहुत किया, फयाज साहब ने बहुत किया, बिताब साहब ने बहुत किया, लेकिन कुछ चीजें जो हैं वो इंसान क्यों आखिर मरने के बाद याद करता है, ये मुझे बड़ा अफसोस होता है। क्या अच्छी बात जानने के लिए मरना जरूरी है? ये बात हम पहले भी कह सकते थे, लेकिन हम चाहते हैं कि आदमी जब मर जाए तब उसका बखान हो। मैं समझता हूं वो कश्मीर, कश्मीरियत और कश्मीरी के लिए जी जान से जिए हैं। याद रखिएगा, कश्मीर, कश्मीरियत और कश्मीरी के लिए, कश्मीरी मतलब कश्मीरी भाषा के लिए। क्योंकि मैं जब 5 साल 4 साल उनके साथ एग्जीक्यूटिव में रहा साहित्य अकादमी में, अनुपम जी आपको याद होगा, डॉक्टर राव को याद होगा, बड़े तेज बहसें हुआ करती थी कश्मीरी भाषा को लेकर के, या कुछ आगे जो शोध और या पुस्तकों के प्रकाशन के हवाले से, उसमें उनका जो रोल है वो इतना सराहनीय है कि उसके लिए एक किताब चाहिए, ये समय तो कुछ भी नहीं है। वो न सिर्फ अजहर हाजनी या आमिर हाजनी के लिए चले गए हैं, बल्कि वो समस्त भाषाओं के लिए, जैसे आतिश साहब ने सही कहा कि वो हिंदुस्तानी जितनी भी भाषाएं हैं, चाहे वो बंगाल से लेकर गुजरात तक, लद्दाखी बौद्ध से लेकर कन्याकुमारी तक, जितनी भी भाषाएं जाते, चाहे वो डायलेक्ट्स हैं, कबीली भाषाएं हैं, या फिर बड़ी भाषाएं हैं, या जो स्वीकृत भाषाएं हैं, उनके लिए वो उनका बड़ा नुकसान है। क्योंकि ये बात बहुत सही है जो आतिश साहब ने कही कि वो न सिर्फ कश्मीरी भाषा के लिए लड़ते थे, वो हर भाषा के लिए लड़ते थे। क्योंकि एक बात याद रखिएगा कि कोई भाषा किसी धर्म से नहीं होती, किसी जाति से नहीं होती, न उर्दू हिंदू मुसलमान की है, न हिंदी हिंदू की है, भाषा मानवता की होती है, इसकी कोई सरहद नहीं होती, किसी मायने नहीं होती, ये सबसे नाम से आगे रहती है। और मैं चाहूंगा कि हमारे यहाँ ये होता है कि सदका जारिया, कि कोई आप कर्म जो आपके होते हैं वो आपके मरण के साथ ही खत्म हो जाते हैं, लेकिन दो कर्म आपके बहुत चालू रहते हैं। एक कर्म ये रहता है कि आपने जो अच्छा किया उसका जो पुण्य आपको मिलता रहता है, दूसरा उसके जो परिवार में लोग अच्छा काम करें उनको पुण्य मिलता रहा है। और उसके परिवार में न सिर्फ अजहर हाजनी है, बल्कि हम भी हैं, आप भी हैं, सब हैं जो इस वक्त हैं और जिसको नहीं भी है। और जब हम कोई अच्छा काम करेंगे साहित्य को लेकर, भाषा को लेकर, बिना किसी द्वेष के, बिना किसी ऐसे कि किसी को फेवर करते हुए, तो हम अजीज हाजनी साहब को वो श्रद्धांजलि होगी। बहुत बहुत धन्यवाद, अल्लाह करे कि उनको बहुत बड़ा ऊंचा स्थान है। बहुत शुक्रिया। मैं प्रोफेसर फारूक फयाज साहब को आमंत्रित करता हूं कि वे श्रद्धांजलि व्यक्त करें। फारूक साहब अनम्यूट कर लीजिएगा। इज इट ओके? जी। एट द वेरी आउटसेट आई मस्ट एक्सप्रेस माय ग्रेटिट्यूड एंड थैंक्स
to National Literary Academy, Sahitya Academy, for giving me this chance to share my tributes for my very best friend who left us a few days back. I had a privilege of having very close association with Dr. Hajini, and it stretches over some 37 years. During all these years, we seated like a cemented rock and fought together and played our road very pleasantly and very pleasingly for the promotion of Kashmiri culture, for the promotion of Kashmiri literature and language. One of the most striking features of his personality that I observed, that Aziz never compromised with the talent. He was having a very wider range of friendship, but he knew the purpose, he knew the integrity of a person and the area of specialization that that particular person possessed. And he would employ him. He would take his services for including him on a wide variety of themes that were very close to his area of specialization. Though I was a very close friend of Aziz Hajini, but he would invite me only on those occasions where I could offer my expertise, whether it was an academic expertise or it was a literary expertise. The second very noticeable trace of his personality was that he possessed a very strong willpower, resolution, and commitment. He would never succumb to pressures, and he would never compromise with the talent, with the merit, and with the point of reference that he was in dealing with on wide variety of themes during different occasions. And this was a very striking feature of his personality. Another very important dimension of his personality was that he had a very noble heart. Not only in the field of literature and languages, but in the discipline of humanism, in the discipline of human values, he stood by a friend, even against very heavy odds. And he would never compromise having a very close or having a very bad animosity with the persons. He acted as a person with an immense hold on the human values. And I salute my friend because he succeeded in handing over a very rich legacy in a collective manner and in a personal manner so far his familial roots are concerned. I have a very close association with his family members. And the training he had given to his family members, whether it is his spouse, it is his sons or daughter, and they behave with the friends of Dr. Hajini so pleasingly. And I have said it time and again that Aziz lived a full-fledged life, but short life. And he addressed all the objectives that he selected for himself. And in addressing those objectives, he never used machinations. He never used fraud, but it was only the commitment, the hard work, dedication, and the labor that he applied. As a convener of Kashmiri Language Advisory Board, he extended the very boundaries. He extended the very ambit of Sahitya Academy's literary activities. Prior to his coming as convener, almost all, every activity was confined to the urban Srinagar. But for the first time, he carried those activities of this Sahitya Academy or Cultural Academy Jammu Kashmir to the far-flung areas and introduced and acquainted people, made people know
the rush of their cultural taste, the rush of their cultural diversity. And this was the biggest contribution that he liberated the activities of Sathya Academy well beyond from the domination of the urban Srinagar and carried it to distant areas, whether it was Rajouri, whether it was Poonch, whether it was this Kishtwar, whether it was any Malik distant area. And people came to know the history, the role Sathya Academy is playing for the promotion of regional and national languages. I salute my friend on this very occasion, or unke ruh ke liye hamari yahi dua hai parvardigar se ki unhe karvat karvat jannat naseeb kare, aur unke jo labhakin hai unko sabri jameel aur kalbi salim ata kare taki wo is dukh ko bardasht kare. Ameen. Bahut shukriya Professor Farooq Fayaz sahab. Ab main Shri Ali Shaida sahab se anurodh karta hu ki ve apna. थैंक यू जी. मैं अब एस्टीमेट जो भी पार्टिसिपेंट्स है यहाँ उनका स्वागत करता हूँ, उनको सलाम करता हूँ. पेश एक बहुत ही इसे मैं एक मातबर मीटिंग बोलूँगा जहाँ हम अपने एक अजीज दोस्त, एक अपने प्यारे भाई, एक अदबे लीडर जिसे मैं कहता हूँ लिटरेरी लीडर डॉक्टर अजीज हाजनी को याद कर रहे हैं. मेरे यहाँ जो असातिज़ा बैठे, मसूदी साहब थे या फारूक फयाज साहब थे या आतिश साहब थे, तो उन्होंने जो डिफरेंट डायमेंशंस, डिफरेंट एस्पेक्ट्स ऑफ द लाइफ ऑफ डॉक्टर अजीज हाजनी है उन पर थोड़ी रोशनी डाल दी है, बल्कि काफी रोशनी डाली है, उसको उजागर किया है. दो तीन बातें मैं कहना चाहता हूं. मैं डॉक्टर साहब से बहुत करीबी रहा, अक्सर हम मिलते जुलते थे फेस टू फेस या फोन पे, तो बातें सिर्फ अदब की होती थी, नथिंग बियॉन्ड लिटरेचर. मुझे गालिब का ये शेर याद आता है, मौत का एक दिन मुआयन है, नींद क्यों रात पर नहीं आती. इस शेर में एक लफ्ज है, क्यों, वाई, एक क्वेश्चन मार्क इज देयर. इस क्यों में एक लाइफ है जो डेथ के अगेंस्ट आ जाती है. इसी लाइफ का खटका रहता है, मौत को तो आनी है, वो तो आ गई है, वो हमारे डॉक्टर साहब को ले गई और बारी बारी हम सबको जाना है. लेकिन ये क्यों क्या है, क्यों यही है कि कौन जी सका, किसने जिया, कौन जिंदा रहा, किसने कंट्रीब्यूट किया, किसने ये दिखा दिया है कि कुछ है जिंदगी में. डॉक्टर साहब की सबसे बड़ी क्वालिटी ये थी कि वो एक लीडर थे, उसमें एक लीडरशिप थी. लीडरशिप में काफी बातें आ जाती है, वो अकेले नहीं चलते थे, सबको अपने साथ लेके चलते थे, ये बड़ा गुण था उनमें. सबको इकट्ठे लेके चलते थे, सबकी सुनते थे और उस पर गौर करते थे, चाहे वो छोटा हो चाहे वो बड़ा हो, लेकिन उसकी बात बड़े गौर से सुनते थे और उस पे फिर सोचते थे और फिर जहां चाहे अमल करते थे और कंप्रोमाइज कभी नहीं करते थे किसी भी हाल में. सच कहा रफीक मसूदी साहब ने, वो सख्त गिर भी थे लेकिन काफी नरम दिल भी थे. जहां अच्छा लगे वहां साथ चलते थे, जहां अच्छा नहीं लगे कोई कंप्रोमाइज नहीं. वहां अली शहदा हो, कोई और हो, आतिश साहब हो, कोई भी हो, नो एट ऑल, बिल्कुल नो उसका जवाब होता था. उसकी सेकंड क्वालिटी जो मुझे बहुत पसंद आ गई है, वो न्यू टैलेंट हंट उसके पीछे पड़े थे.
वो नेक्स्ट टाइम का सोचते थे, टुमारो का सोचते थे। आज की तो बात होती रहती थी, लेकिन वो आज प्रिपेयर करते थे कल के लिए। आज की प्रिपेयरिंग उनकी यही थी कि आज का जो युवा पीढ़ी है, यूथ है, नौजवान है, अदीब, छोटा अदीब, नवामूद या नौजवान शायर या नौजवान लेखक या नौजवान आर्टिस्ट या परफॉर्मर, उसको हम कैसे प्रमोट करेंगे, इसके दिमाग में रहता था। हुआ है कि वो आज कल के बारे में सोचते थे, जो बहुत कम लोग सोचते हैं। कल के लिए प्लानिंग करके रखते थे। उसकी जो लिटरेरी कंट्रीब्यूशन है, मेरे ख्याल में, और एक बार उन्होंने कहा भी था मुझसे, जाती बातें भी कभी करते थे, कहा था कि मेरा जो लिटरेरी कंट्रीब्यूशन है उसके लिए टाइम नहीं मिलता है। क्रिएटिव जो मेरा काम है उसके लिए बहुत कम टाइम मिलता है। ब्यूरोक्रेसी में हूँ, यहाँ हूँ, वहाँ हूँ, नौकरी में, वो सब पड़ा हुआ है। रिटायरमेंट के बाद मैं हाजिन चला जाऊँगा पुराने घर में, तो वहीं वो काम कंप्लीट करूँगा। लेकिन फिर भी जितनी किताबें उन्होंने लिखी है उनमें पर्टिकुलर टॉपिक थे, वो जनरल टॉपिक इस पर नहीं आते थे। जैसे कि उनकी ऐना खाना, जिसपे साहित्य अकेडमी का अवार्ड भी मिला था उनको, एक एनसाइक्लोपीडिया बन गया, एक हिस्ट्री बन गया लिटरेचर का। उसमें डिफरेंट आस्पेक्ट्स आ गए, कश्मीर के जो शायर हैं, जो लेखक हैं, राइटर हैं, उनको उन्होंने एक जमा, उनकी जो पोएट्री है या उनका जो कंट्रीब्यूशन है उसको एक जगह जमा करके उसने एक पूरा एक वो मिरर हाउस बना दिया, जिसे कोई भी स्कॉलर बाद में आने वाला देख के बहुत कुछ हासिल कर सकता है। मैं स्लाइड ले जाता हूँ। कश्मीरी लैंग्वेज के लिए उनकी जो फाइट थी स्कूलों में पढ़ाने के लिए या उसको अपग्रेड करने के लिए या नेशनल लेवल पर लेने के लिए, उसे तो कोई भूल नहीं सकता है। उसमें उन्होंने कितना जोर किया, उन्होंने सबको किस तरह कनेक्ट कर दिया, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, राजौरी पुंछ हो, किश्तवाड़ हो, भद्रवाह हो, जनूबी कश्मीर हो, शुमाली कश्मीर हो, श्रीनगर हो, उसने इनको एक हब में क्रिएट कर दिया, एक कनेक्टिविटी कर ली इनको, जो तो सेपरेट थे यूनिट्स में, तो उन्होंने उनका एक कनेक्शन बना दिया, तो इकट्ठे वो गोल कामयाब, वो गोल हासिल करने में वो कामयाब हो गए हैं। और लैंग्वेजेस जो यहाँ बोली जाती हैं जेके में, स्टेट में बहुत सी लैंग्वेजेस बोली जाती हैं, कश्मीरी के अलावा भी उर्दू, गोजरी है, हिंदी है, बाकी है, पंजाबी है, तो सबके लिए उसने टाइम दे दिया। ये नहीं कि मैं कश्मीरी हूँ तो कश्मीरी के लिए टाइम दूँ, नहीं, सब जबानों के लिए। और सब जबानों ने जो भी बोलियाँ बोली जाती है इन्हीं वर्षों में बहुत तरक्की की है, गोजरी ने, पंजाबी ने, पहाड़ी ने, सभी को उसने इक्वल टाइम दिया है और इक्वल अपॉर्चुनिटी दे दी है कि वो आगे चलते जाएंगे। तो बहुत ज्यादा बातें हैं उनके बारे में, तो कितना कहा जाएगा कि वो एक एक शख्स नहीं था, एक अंजुमन था, एक कारवां था वो, जिसने जबां के लिए, अदब के लिए अपने आप को मुहैया रखा था। घर की तो उसे कोई फिक्र नहीं रहती थी, जब भी बात करते थे, मैंने पहले ही बोल दिया, तो सिर्फ अदब, लिटरेचर, परफॉर्मेंस, आर्ट, इसी के बारे में उसका जो बातें होती थी तो इसी के बारे में वो सोचते थे। यहाँ होते या दिल्ली में होते, बॉम्बे में होते या सरहद पार होते, तो बात उनकी सिर्फ एक ही होती है, अदब, लिटरेचर, आर्ट, परफॉर्मेंस। और सबको उसने मौका दिया अपने जिन दिनों जिन जिस टाइम वो रहा किसी ओहदे पे, चाहे कल्चर ऑफिसर रहा या यूनिवर्सिटी में रहा या कल्चरल एकेडमी में रहा या कन्वीनर साहित्य एकेडमी रहा, तो हर वक्त उसने हर एक को मौका दिया, हर जबान को मौका दिया, हर आर्टिस्ट को मौका दिया। वो बार बार कहता था कि आप प्रपोजल लाइए, मैं कर दूंगा, आप आइडिया दे दीजिए, मैं उसको इंटरप्रेट करूंगा, इंट्रोड्यूस करूंगा, इन्वेस्ट कर दूंगा, उसमें कितना लगेगा, क्या खर्चा आएगा। और उसकी प्लानिंग जो होती थी किसी इवेंट को करने के लिए, उसमें जितनी जरूरत होती थी वो सब कैरेज उसी में थी। वो जानता था कि 2,000, 4,000, 5,000 लोग भी जमा हो जाएंगे, इतना बड़ा इवेंट है, 3 दिन का, 4 दिन का, 5 दिन का, 6 दिन का, तो उसे ये फिक्र नहीं रहती थी, अकेला आदमी संभाल लेता था। ही वॉज ए
वेरी करेजियस मैन, उसमें काफी शतरंग थी जहनी तौर और जिस्मानी तौर। आई सल्यूट माय डिपार्टेड फ्रेंड डॉक्टर अजीज हाजी, वी ऑल विल मिस ऑलवेज। थैंक यू सर। बहुत शुक्रिया अली सैदा साहब। मैं ब्रजनाथ बेताब साहब को आमंत्रित करता हूं कि वे श्रद्धांजलि। जी बहुत धन्यवाद साहित्य अकादमी का, बहुत बहुत आभार ये प्रार्थना सभा करके और हमको अवसर प्रदान किया। बेताब साहब अगर मास्क हटा लेते थोड़ी देर के लिए, मास्क अपना जी थोड़ा सा नीचे कर ले जी। वो उनके काम करने के बड़े तरीके से मैं थोड़ा सा वर्णन करता हूं कि वो किस तरह के शख्स थे। मैं उन्हें जानता हूं 1988 से, जब वो कश्मीरी भाषा में यूनिवर्सिटी से पहला गोल्ड मेडल लेने के बाद में दूरदर्शन में समाचार पढ़ने आए थे श्रीनगर में, जहां मैं न्यूज एडिटर था। उनकी काबिलियत देख के मैं उनका आशिक हो गया, वहां से दोस्ती हो गई। उसके बाद में शिफ्ट करते हैं जब वो अरबी मरकज कमराज में जनरल सेक्रेटरी बने, शुजात बुखारी साहब और वो दो थे और मैंने उनको काम करते हुए देखा, मैं साक्षी हूँ काम कैसे करते थे। और मेरा सौभाग्य मैं मानता हूँ कि मुझे भी इसमें कहीं भागीदारी का अवसर प्राप्त हुआ, मैं भी जाता था उनके साथ में। हमारे श्रीनगर के एयरपोर्ट का जो नाम रखा गया है शेखुल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट, उसमें अदबी मरकज कमराज का बहुत बड़ा रोल है, जिसमें जमान साहब भी काफी उसमें वाबस्ता थे। और उसके लिए उन्होंने व्यक्तिगत शुजात बुखारी और हाजिनी साहब ने, और वो जो रेजोल्यूशन था वो रेजोल्यूशन कॉन्फ्रेंस में मैंने पढ़ा, मुझे उन्होंने कहा तुम पढ़ो ये, तो इसलिए मैं साक्षी हूँ उसका। और उसके बाद उन्होंने उसके पीछे काम किया। उसके बाद जो कश्मीरी भाषा का जो विस्तार था, उसके लिए हमारे जितने असेंबली के मेंबर जिनको शपथ लेनी थी या पार्लियामेंट के मेंबरान को शपथ लेनी थी, हर एक के घर जाके, मैं भी साथ होता था, हर एक के घर जाके वो ना केवल उनको अनुरोध करते थे कि आप कश्मीरी भाषा का मान बढ़ाइए, सम्मान कीजिए, पार्लियामेंट में जाके या असेंबली में जाके आप शपथ लीजिए कश्मीरी भाषा में, बल्कि वो शपथ क्या वहां पढ़नी है वो कश्मीरी में लिख कर देते थे और जाके उनको रिहर्सल करवाते थे। ये उनका काम करने का एक ढंग था। अनाउंसमेंट जो वहां कश्मीरी उसमें उनके लिए उस एयरपोर्ट पे कश्मीरी भाषा में अनाउंसमेंट हो, इसके लिए उन्होंने बहुत संघर्ष किया। हाजिनी साहब, मेरा अपना मानना है क्योंकि मैं उनके साथ इतने वर्षों से रहा और मेरा केवल उनके साथ मेरी मित्रता नहीं थी, हम लोग एक दूसरे के घर के सदस्य बने हुए हैं। वो मेरे पास आते थे और मैं उनके घर में कई कई दिन रहता था, सह परिवार रहते थे, इतना निकट से मैंने उनको देखा है। और जब वो सेक्रेटरी वहाँ साहित्य अकेडमी में पहली बार कन्वीनर बने तो शाम को हम दोनों बैठे और विस्तार से कुछ बातें उन्होंने बताई, कुछ मैंने बताया, तो उन्होंने वहां मुझे ये कहा कि मेरी प्राथमिकता ये रहेगी भाषा के लिए कि मैं राइटर्स की जो सेकंड लाइन है, एक जो हमारे सीनियर हैं वो तो है ही हैं, वो सबको तो रिकग्निशन मिल चुका है, तो जो सेकंड लाइन के लोग हैं उनको तैयार करना, जो अभी शहदा साहब ने भी बात की, उनको आगे करने का ये उनका एक बड़ा लक्ष्य था और इसमें वो बहुत कामयाब भी रहे। उसके बाद उनका एक लैंग्वेज के कश्मीरी भाषा के राइटर्स को दूसरी भाषाओं के राइटर्स के साथ में इंटीग्रेट करना उनका बड़ा एक लक्ष्य था और उसमें वो बहुत सफल रहे। ना सिर्फ आपस में मिलना मिलाना बल्कि भाषाओं का जो आदान प्रदान है, जो अनुवाद है इस भाषा से उस भाषा में, उस भाषा से इस भाषा में, बल्कि कई सारे वर्कशॉप हुए और भी लोग उसमें शामिल हुए होंगे, तो भाषाओं का जो समन्वय उनका जो आपस में, वो उनका जो लक्ष्य था जिसमें वो बहुत कामयाब रहे। वो जब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट में थे तो एक भारत सरकार ने एक स्कीम बनाई कि कश्मीर के बच्चों को कश्मीर से बाहर लेके पूरा भारत दिखाएंगे, भारत का भ्रमण कराएंगे, भारत के नेताओं से मिलाएंगे। तो थोड़ा सा कश्मीर का माहौल डरावना था, तो हाजिनी साहब ने वॉलंटियर किया, नहीं मैं जाऊंगा, और वो गए बच्चों की, जो मेरा ख्याल है पहला बैच जो बच्चों का गया कश्मीर भ्रमण पे, वो हाजिनी साहब लीड कर रहे थे और वो देश में सबको दिखाने के बाद में वो दिल्ली में आके राष्ट्रपति भवन में उन्होंने राष्ट्रपति से भी भेंट की। ये उनका इस तरह की सोच थी।
और खाली सोच नहीं थे, वो बहुत निडर थे। मैं क्योंकि समय नहीं है इसलिए मैं बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन मैं रिक्वेस्ट करूंगा जो इंटरेस्टेड होंगे, ये उनकी किताब है जिसपे साहित्य अकेडमी का अवार्ड मिला, इसका पेज नंबर 96 है। निडर वो इतने थे कि 600 साल पहले हमारे यहाँ जिस कवित्री की, ललेश्वरी की, ललदेव की डेथ हुई है, या उसके बाद जो शेखुल आलम नुंद्रिशी उनकी डेथ हुई है, उनके बाद में जो लोग लिखते हैं आज 600 700 साल 400 साल के बाद भी, वो ऐसे लिखते हैं कि जैसे किसी हाजनी साहब ने ये लिखा है, उनके शब्द हैं कि मैंने फलां आदमी से, जो स्कॉलर थे, मैं नाम नहीं लूंगा यहाँ, जो स्कॉलर, तीन स्कॉलर्स का उन्होंने वर्णन किया इस बुक में, मैंने उनसे पूछा आपको ये कैसे पता है, तो उन्होंने कहा नहीं ये तो मुझे पता, मैं तो उस समय वहां था। यानी एक लिखने की ट्रेंड कश्मीरी भाषा में ऐसे हुई कि जैसे मैं साक्षी हूं, मेरे साथ उठते बैठते थे ललेश्वरी और नुंद्रिशी। और इतनी गलत बातें, इतनी गलत धारणाएं, और हाजिनी साहब ने नंगा कर दिया उनको इस अपनी पुस्तक में पेज नंबर 96 में। ये सिर्फ निडर ही नहीं थे, मैंने कहा वो निडर थे, बेबाक थे, लेकिन उनका विजन था कि हमारे कश्मीर का जो इतिहास है उस इतिहास को हम कहीं मरोड़ ना दें, ये उनका एक और था। ऑर्गेनाइजर वो बहुत जबरदस्त थे, कहा गया ऑर्गेनाइजर इतने थे कि वो पहली बार, मेरा ख्याल है अगर मैं गलत हूं तो मुझे माफ करें, पहली बार कश्मीर की, जम्मू कश्मीर की कल्चरल एकेडमी ने सारी भाषाओं के तकरीबन 500 या 600 राइटर्स को बुला के 3 दिन की एक कॉन्फ्रेंस की। पहली बार ऐसा हुआ जिसमें सारी, नहीं तो हम क्या करते हैं, एक भाषा दो भाषा, उन्होंने जितनी जम्मू कश्मीर में भाषाएं बोली जाती हैं उन सबके राइटर्स को यहाँ एवेन्यो थिएटर में इकट्ठा करके 3 दिन की कॉन्फ्रेंस की। इसके अलावा वो अदबी मरकज के जब प्रेसिडेंट बने, उस समय उन्होंने जो अदबी मरकज की कॉन्फ्रेंसेस की अलग अलग स्टेट के अलग अलग हिस्सों, फॉर्मर स्टेट के अलग अलग हिस्सों में, उसमें भी 300-400 लोगों से कम के राइटर नहीं रहते थे, उन सबको उन्होंने ऐसे ऑर्गेनाइज किया कि मुझे आज तक किसी से कोई शिकायत नहीं मिली कि उस दिन ऐसा हुआ था, उस दिन ऐसा हुआ था। वो इतने बड़े विजन के मालिक थे। और मैंने कहा उनके परिवार के साथ मेरे इतने संबंध है कि मैं परिवार का सदस्य, वो मेरे परिवार के सदस्य, माय हार्ट गोज आउट टू हिज फैमिली, पर्टिकुलरली हिज वाइफ, हिज सन इन लॉ। और मैंने पहले भी ये कहा था कि जब साहित्य से ऐसा कोई साहित्यकार उठ के चला जाता है, तो मान लीजिए किसी वृक्ष से एक परिंदा उठ के चला गया और उसके बाद उस वृक्ष पे बहुत बहुत मौसमों तक पतझड़ छाई रहती है, कश्मीरी साहित्य में भी वैसी ही पतझड़ छाई रहेगी जब तक तो कोई दूसरा अजीज हाजनी पैदा ना हो। बहुत धन्यवाद। बहुत शुक्रिया विश्वनाथ बेताब साहब। मैं असमिया परामर्श मंडल के सम्मानित संयोजक डॉक्टर ध्रुव ज्योति बोरा जी से अनुरोध करता हूं कि हाजनी जी के साथ के अपने संबंध के बारे में बहुत ही संक्षेप में बात करें। सर अनम्यूट कर ले। अभी नहीं हुआ है सर। जी अभी हुआ है। जी I came to know Hazni Saab while I joined in Sahitya Academy in this term only. Before that, I had met him once in Sahitya Academy program only. But during these days, we had become quite close. And we shared many things. And I was really astounded to know the range of his personality and range of his scholarship. It was not only that he was very proficient in Kashmir, not only in literature, but history, sociology, ethnic studies, everything. And my knowledge of Kashmir, whatever little I have gathered, apart from books, it was gathered from
the talks I had with Hazir Sahab in Delhi, as well as in Kashmir, which I had the opportunity to visit in Sahitya Academy programs there. See, when he fell sick this time, he confided in me that I am having these problems. And I tried to help him by mobilizing my friends in Delhi. But as fate would have it, it went the way which the upper, which the one above has wished and willed. I am really, really very, very sad at his untimely demise. I will finish with a very personal anecdote of a talk I had with Hazni Sahab. So after this Article 370 was abrogated, only once I could meet Hazni Sahab. And then we had a frank talk about all these things. He was very sad. And I said, don't be sad, don't be sad. Possibly it is for the better. At least you are freed from a false sense of security. And we all, in all Indians of each state, should have equal opportunity and status, and some thing which may have an emotional value may not have any practical value at all. So I think it is for the better in the long run. He didn't reply, but I could see that this line of reasoning had kindled a different line of thought in him, because we went on to discussing various other issues pertaining to Kashmir. He was such a wonderful man, wonderful friend, a very principled man who always, even in Sahitya Academy meetings, he always fought for justice and reason. I greatly miss such a vibrant personality, and I consider that I'm lucky to be able to have his company even for these only 3, 4, 5 years. With these words, paying my deepest respect to him and conveying my condolence to his family and all our friends who are from Kashmir, who are from the different areas of India who like Kashmir, and all his readers, to all of them, I express my best wishes and sincere condolences. Thank you very much. धन्यवाद डॉक्टर ध्रुवज्योति बोरा जी. अब मैं श्री बशर बसीर साहब से अनुरोध करता हूं कि वे दो शब्द कहें. सलाम आदाब. अद्भुत दादिश से जितने भी लोगों की वाबस्तगी है, उनके लिए लफ्ज की बहुत अहमियत होती है, बहुत कीमती होता है लफ्ज. एक लफ्ज ऐसा भी है जो कहने सुनने में कुछ अच्छा नहीं लगता, फरामोशी, फॉरगेटफुलनेस. तो उर्दू का एक शेर है, याद माजी अजाब है या रब, छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा. हाफिजा मतलब फरामोशी, फॉरगेटफुलनेस. यकीन नहीं आता कि तकरीबन 20 दिन हो गए हाजनी साहब को बिछड़े हुए. हाजनी साहब के साथ करीब 40 बरस के ताल्लुकात मेरे हैं.
1980 का वाक़ा है कि उन्होंने कामिल कश्मीरी या ऑनर्स कश्मीरी जिसे हम कहें उसमें फर्स्ट पोजीशन हासिल की थी और मेरे साथ मैं जो था मैंने रेगुलर कोर्स किया था डिप्लोमा इन कश्मीरी, तो मुझे वहाँ फर्स्ट पोजीशन मिली थी। दोनों ने उस वक्त के जम्मू कश्मीर स्टेट के गवर्नर श्री एल के झा से सर्टिफिकेट और गोल्ड मेडल ले थे। उससे पहले भी कुछ बरस मैं उन्हें जानता था लेकिन उसके बाद हमारी जान पहचान दोस्ती में बदल गई और अब 40 साल हो गए। बहुत से वाकयात हैं, बहुत से मामलात हैं, हम एक दूसरे के बहुत करीब रहे तब से लेकर बराबर हाजिनी साहब जब तक इंतकाल कर गए। हाजिर ने डिफरेंट कैपेसिटीज में जैसा कि बताया गया काम किया। स्कूल टीचरी से उन्होंने अपना कैरियर शुरू किया और फिर मैं कहूंगा कि मरकज नूर से रिटायर हो गए, हालांकि कल्चरल एकेडमी के सेक्रेटरी उस वक्त थे लेकिन ऑन डेपुटेशन। स्कूल से लेकर फिर हायर सेकेंडरी और फिर डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन में जब उन्होंने कल्चरल विंग कायम की तो इस दौरान उनकी जो जद्दोजहद रही बहुत कामयाब रही। उसके बाद बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन में आ गए, उस दौरान भी मेरी उनके साथ काफी वाबस्तगी रही क्योंकि जितना भी सिलेबस का काम था अव्वल से लेकर 12वीं जमात तक 12th स्टैंडर्ड, तो उस काम से हम एक साथ मुंसलिक रहे, जुड़े रहे। हालांकि सरकारी इदारों में ये होता है कि उतनी पेमेंट नहीं मिलती है लेकिन ये हाजने की जाती काविशों का नतीजा रहा कि जितने हमारे ये अदीब हैं, बड़े लोग हैं जिसमें आतिश साहब भी हमारे शामिल हैं, तो हमसे काम लेते रहे। उसके बाद मरकज नूर में आए, हाजनी साहब के साथ एक साथ हमने काम किया। हाजनी की सबसे बड़ी खसूसियत, जैसी बातों बातों में बात भी आ गई, बड़े तुंद मिजाज थे लेकिन सबॉर्डिनेशन उनकी गजब की थी। मतलब यकीन नहीं आता कि जो भी बात उनसे कहते, जो भी वो मशवरा देते, क्योंकि आई वॉज ए सीनियर इन मरकज नूर, तो अक्सर कहते थे ये मेरा मशवरा है, उसके आप मुनासिब जो समझें वो कर लीजिए। शुक्र ये है कि मैं इतना कहूंगा कि शायद ही कोई जिंदगी इन 40 साल में कोई मौका मिला जब उन्होंने मुझसे मशवरा दिया, मुझसे कोई बात पूछी तो कभी उन्होंने मेरी बात को टाल दिया हो या वो नहीं हुई हो। मैं कहूंगा कि अक्सर 99% केसेस में मेरी बात मान जाते थे, तो नाराज होकर भी। और जो मैंने कहा कि बड़ा अजीब सा लगता है कि किस हद तक वो जब वो ऑफिस में एक डिसिप्लिन के कायल रहे, वो अभी लगता है कि हाजनी कहीं इधर उधर आस पड़ोस नजदीक ही है, लेकिन एक एडवांटेज है अदीबों शायरों का। वक्त आएगा कि ये जो इस वक्त जो तकलीफ है उनकी दूरी का, ये आहिस्ता आहिस्ता कम हो जाएगा। हाफिजा जो है वो एक कुदरत ने एक मदावा ऐसा रखा है कि थोड़ा थोड़ा कम होता है। और अदीब और शायर की सबसे बड़ी बात ये होती है कि मुझे यकीन है कि आफ्टर सम टाइम आई फाइंड कि जो हाजनी ही इज समवेयर नियर अस इन हिज बुक्स इन हिज क्रिएटिव वर्क्स। तो इस तरह से उनकी जो उनका जो पैगाम है, उनकी जो बात है, उनका जो सोचना है, उनकी जो तालिकात है, वो हमारे साथ रहेंगी। मैं बाद में और मैं दुआ करूंगा अल्लाह से कि अल्लाह उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे। बहुत शुक्रिया बशीर साहब। मैं प्रोफेसर जमान अजरुद्दीन साहब से अनुरोध करता हूँ कि वे के श्रीनिवास राव जी, अनुपम जी और मेरे दूसरे दोस्त जो इस वक्त इसमें ज्वाइन किए हुए हैं या सुन रहे हैं, जिन्होंने इससे पहले बोला,
अजीज हाजनी के बारे में बात करते हुए मेरी जबान इस वक्त हकला रही है कि मैं क्या बताऊं कि जिस लड़के को मैंने पहली बार सन 61 में देखा हो, जब वो 4-5 साल का था, और उसके बाद मैंने उसको एक और नजर से उस वक्त देखा जब 85 या 86 में मेरी किताब नपोश महीदीन हाजनी रिलीज कर रहे थे उनके अपने सहन में, जब उनका हाथ लिखने के लायक नहीं रहा था, उनकी जबान बोलती नहीं थी, और उसी तरह का उस किताब का इंतजाम था, कई लोग थे और उनमें ये नौजवान लड़का, ये जब हाजनी साहब महीदीन हाजनी चिल्लाने लगे तो ये उनको संभालने लगे। अच्छा, उसके बाद जो मेरा इनसे ताल्लुक रहा, मेरी समझ में नहीं आता मैं क्या करूं। ये हम बड़े छोटे भाई की तरह से थे, हम दोस्तों की तरह से थे, हम उस्ताद शागिर्द की तरह से थे, हम साथियों की तरह से थे। ये मेरे लिए इसको यानी आइडेंटिफाई करना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन हकीकत ये है कि मुख्तसरन मैं ये अर्ज करूँ कि हाजनी ने अपना ग्राफ खुद लिखा, और इस तरह से ग्राफ लिखा कि बढ़ते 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 मुझे याद है जब इनको डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन में लाया गया, वो एक कल्चरल विंग उस वक्त खोली थी, उसके इंचार्ज हुए, तो इन्होंने ऐसा संभाला उस काम को कि हर हायर सेकेंडरी स्कूल से एक मैगजीन छपी, कश्मीरी, अंग्रेजी, उर्दू, शायद डोगरी, इसमें क्या नाम है इसका, गोजरी में भी। और उस वक्त जितने लोगों को इन्होंने डिस्कवर किया, जितने टीचर सामने आए लिखने वाले, और मैं कहता हूँ कि ऐसा हुआ, अगर जहाँ 100 हायर सेकेंडरी स्कूल थे, अगर 100 मैगजीन हर साल आए, उनमें कम से कम 100 ऐसे लिखने वाले सामने आए होंगे जो बराबर लिखते रहे। और उसके बाद ये यूनिवर्सिटी आए शेखुल आलम मरकज़ नूर में, जिसका बशर बशीर साहब जिक्र कर रहे थे, उसके बाद एकेडमी में सेक्रेटरी की तरह हैसियत से गए। अच्छा, मैं गवाह सबका, और ये इत्तेफाक है, मैं नहीं समझता कि मैं इनके पीछे भागता था या ये मेरे पीछे भागते थे। मैं एक कल्चर साहित्य एकेडमी में एग्जीक्यूटिव बोर्ड का मेंबर हुआ, आई वॉज इमीडिएटली फॉलोड बाई, उसके बाद मैं दोबारा हुआ और ये फिर आए। मैं 21 साल तक नेशनल बुक ट्रस्ट में रहा और मेरे बाद ये आए। मैं नहीं कह सकता कि ये दौड़ जो थी, और बल्कि मैं ये कहूँगा कि कुछ नकुश जो हमने कायम किए थे, कुछ काम जो हमने शुरू किए थे, इन्होंने उनको मुकम्मल करने की कोशिश की। और ये भी इत्तेफाक है कि कुछ काम जो इन्होंने शुरू किए थे, उनको हमने मुकम्मल करने की कोशिश की। ये शायर भी थे, अदीब भी थे, और ये कई लोगों ने कहा कि सबसे बड़ी बात ये कि ये मुंतज़िम थे। इवन अदबी मरकज कमराज के जब ये सदर हुए, इन्होंने कमराज से निकाल के उसको मराज में लाया, शहर में लाया, पीर पंचाल को क्रॉस करा के किश्तवाड़ ले गए, बानिहाल ले गए, रजौरी ले गए, यहाँ तक कि एक कॉन्फ्रेंस इन्होंने दिल्ली में भी की। मैं गवाह हूँ इन सब चीज़ों का, इस आदमी की दौड़ कितनी थी। अभी मैडम वेनिता जी ने याद दिलाया कि अजीज हाजनी मैन एडमिशन, लास्ट हमारी मुलाकात एक फंक्शन में रहे हाजन में, जब इनको खलत हाजनी पेश किया जा रहा था, आई वॉज देयर, उससे पहले वाला सेशन भी मैंने प्रेजाइड किया था, तो उस वक्त इस किताब का जिक्र आया मैन एडमिशन का। फिर मैंने देखा भी इसको जस्ता जस्ता, मुझे लगा कि ये आदमी जल्दी जल्दी अपना ग्राफ कंप्लीट कर रहा है, अभी इसको इसकी ये मंजिल ही नहीं है, अभी तो इसे ही लिखना है, ये नहीं कि और इस पे लिखें। तो मुझे उसी वक्त मुझे लगा कि ये इसकी सेहत शायद बहुत बिगड़ गई है और ये इस सफ़र को कंप्लीट करना चाहता है। मैं आपसे क्या कहूँ अनुपम जी, राव जी, कि जिनके लिए आदमी सोचता है कि हमारे कॉफिन को कंधा देंगे, फिर आपको उन्हीं के कॉफिन को कंधा देना पड़े, इससे बड़ी कोई वो, मैं कहता हूँ कि इससे कई दुखद बात, इससे कहीं वो इन्हें तकलीफ दे बात और हो ही नहीं सकती। इनकी फैमिली यानी इनके बच्चे दोनों लड़के
आमिर और ये अजहर और फिर इनकी बच्ची इस्मत, मैंने इन सब को देखा है। बल्कि ये मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि जिंदगी में कुछ मराहिल ऐसे होते हैं जिनका तय करना आसान नहीं होता, और जब वो तय हो जाते हैं उसमें जिन लोगों ने साथ दिया होता है उनको भी आदमी बुला नहीं सकता। अल्लाह का शुक्र है ऐसे मरहलों पर, ऐसे मौकों पर मैं या तो अजीज हाजनी की पीठ पुश्त पे था या इनके आगे आगे चल रहा था, इनका साथ दे रहा था। अल्लाह मगफरत करे, ये मौका नहीं है कि हम ये दोहराएं कि इन्होंने क्या लिखा क्या नहीं लिखा क्या बाकी है, लेकिन एक बात ये है कि वो कहते हैं ना कि एवरीबडी इज बेस्टोड विद लाइफ, इट्स ओनली अ फ्यू हु लिव इट। इस आदमी ने भरपूर जिंदगी जी, बल्कि मैं कहूँगा कि 63 साल की उम्र में मुझे लगता है कि दूसरा आदमी 100 साल की उम्र में भी इतना काम नहीं कर पाता, इतने मराहिल तय नहीं कर पाता। अल्लाह मगफरत करे इनके बच्चों को, ये सदमा बर्दाश्त करने की, ये जुदाई बर्दाश्त करने की कुव्वत दे दे, और ये कि वो वहाँ से शुरू करें जहाँ इन्होंने छोड़ दिया और वो तरक्की के मनासिब तय करते रहें। बाकी रही ये बात कि जब हम किसी जगह पे होते हैं हमारे इख्तियार में कुछ होता है, कुछ लोग करीब रहते हैं कुछ लोग दूर हो जाते हैं, कुछ लोगों को हमारा काम पसंद आता है कुछ लोगों को नहीं आता है, ये तो दुनिया की रीति है। मगर ये कि असीस हाजरी ने जो ये कर सकते थे, आई शुड से द बेस्ट ही कुड, वो उन्होंने किया। राव जी गवाह हैं, आप लोग गवाह हैं कि हमारे साथ जो इनके मरासिम रहे, तो मुझे नहीं लगता कि मैं इस वक्त और कुछ ज़्यादा कह सकता हूँ। अल्लाह करे कि इनका जो मिशन है वो बाकी लोग जो हैं उनको जारी रखें। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं हकलाते हुए भी आपके साथ रह सकूँ। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर जमाना जोरदा साहब। मैं असीर किश्तवाड़ी साहब से अनुरोध करता हूँ कि वे दो शब्द। सर जी। हे दर चशम जदन सोहबत यार आखिर शुद, शेर गुल न दीदा बूदम की बहार आखिर शुद। मौजिज नाजरियों सामीन आदाब व तस्लीमात। मुझे कुछ भी जहन में नहीं आता कि मैं अजीज हाजी साहब के दुनिया से चले जाने के बाद के माहौल की हूबहू अक्कासी कर सकूं। मुझ पर क्या गुजरी अल्लाह ताला ही उससे बखूबी आशना है। अजीज हाजी के इंतहाल से न सिर्फ उनके अफराद कुंबा लवाकिन दोस्त और आम इंसान मुतासिर हुए, बल्कि जम्मू कश्मीर के तीनों खितों के अलावा अदबी दुनिया में इस पर जबरदस्त मातम मनाया गया। उनकी शान में खराज अकीदत पेश करने के लिए पिछले 20 दिनों से हर रोज कोई ना कोई ताजियती मजलिस हुआ करती है। अजीज हाजी साहब एक अजीम इंसान थे, एक हमदर्द और बहुत ही मुखलिस दोस्त थे। मेरे साथ उनके ताल्लुकात लगभग 12-14 साल से थे। अब हम एक दूसरे से बहुत घुलमिल गए थे और इस दौरान उन्होंने हमें जगह जगह नुमाइंदगी दी। मैं वादी चिनाब के दूर दराज इलाके से ताल्लुक रखता हूँ। साहित्य अकेडमी को इन इलाकों में मुतारिफ करने में अजीज साहब का बहुत हाथ रहा है। जब वो पहली बार साहित्य अकेडमी के कश्मीरी मशावरती बोर्ड के कन्वीनर बने तो उन्होंने अपने प्रोग्रामों की इब्तदा रजौरी से की, और इस तरह से उन्होंने कोशिश की कि दूर दराज इलाकों में काम करने वाले शायरों अदीबों कलमकारों और दानिश्वरों को
सिद्धेज मुहैया किया जाए। और जब वो कल्चरल एकेडमी में आए तो और उनका एक दायरे कार बढ़ गया और उन्होंने अब सिर्फ कश्मीरी ही नहीं बल्कि जैसे मेरे पहले दोस्तों ने कहा कि उन्होंने दूसरी जबानों के लिए भी वहाँ काम किया जो कि उनका ओहदे का फर्ज भी था। और उन्होंने अनथक कावशों के साथ बहुत अदबी काम किया, ठोस काम किया, इसके लिए वो हर वक्त याद किए जाएंगे। अजीज हाजी साहब एक आली हिम्मत इंसान थे। उन्होंने अपनी तमाम तर मसरूफियात को तर्क करके अदब पर अपनी तवज्जो मरकूज की थी और बामकसद काम किया उन्होंने, चाहे वो लिसानी तहरीक है, चाहे वो अदब व सकाफत और जबान को तरक्की देने का काम है। अजीज हाजी साहब ने नाकाबिल फरामोश काम किया है जिसको सराया जाना हमारा इखलाकी फर्ज है। एक सेक्रेटरी कल्चरल एकेडमी की हैसियत से उनके इंटरव्यू हुए जगह जगह, उनकी शान में जलसे हुए और उन जलसों में वो मुझे खास तौर पर बुलाया करते थे। मैंने देखा कि वो कोशिश करते थे कि ये नौजवान जो हैं इनको आगे लाया जाए ताकि इन्हीं लोगों को जबान का अदब और सकाफत का मुस्तकबिल संभालना है। वैसे भी अजीज हाजी साहब कमराज के 3 मरतबा सदर रहे और इनके दौर दौरान जैसे कि मेरे साथियों ने कहा कि इन्होंने पश्तवाड़, बानीहाल और पुंछ में अदबी कॉन्फ्रेंसें ही नहीं की बल्कि यहाँ के लोगों को तमाम कॉन्फ्रेंसों में बुलाया और उनको एजाजा से भी नवाजा। उनका काम बहसे साफी, मुतरजम, नकाद, शायर, नसर निगार, स्क्रिप्ट राइटर जो भी है वो उनकी किताबों में जिंदा है, मौजूद है, जिनको देख कर लोग उन्हें याद किया करेंगे। मैं तो यही कहूंगा कि हमें एक अजीज दोस्त से महरूम होना पड़ा और उनके इर्तहाल से जो खला पैदा हुआ है उसका पुर होना बहुत मुश्किल दिखाई देता है। क्या करें, इंसान को एक दिन जाना है, मगर हमें ख्वाब में भी हमने नहीं सोचा था कि वो इतनी जल्द हमसे जुदा हो जाएंगे। अल्लाह ताला उन्हें करवट करवट जन्नत नसीब करे। मैं उनके 2 कश्मीरी अशआर पेश करके आपसे रुख्सत होता हूँ। मरुन मेराज अजीजस बायस है पोज, खबर मरन लगेंगस बाल यारस, के अजीज को अपने मौत से लगा कि जैसे मैंने मेराज हासिल किया मगर मेरे मरने की खबर जो है मेरे दोस्त तक पहुंचे। और बहाचुस अजीज हाजनी अक बंदे गुनागार, मैं अजीज हाजनी गुनागार बंदा हूँ, ताकि लोल वैलिस ऐसियस यावर छु नबी म्योन, वहां पर अल्लाह ताला जो ये हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है उसमें उस दर्द और सोज की वजह से वो मेरी यावरी करेंगे जो मेरे सीने में मोइजन है। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया असीर साहब। मैं डॉक्टर गौरी शंकर रैना जी से अनुरोध, अगर मैं तो मैं मुझे मीटिंग में जाना है, अगर आप मुझे टाइम देंगे थोड़ा 2-3 मिनट। जी जी साहब से पहले वो एक मीटिंग में है तो हम शाद रमजान साहब आप बोल सकते हैं प्लीज। जी मैं इतना कहूंगा कि अजीज हाजनी साहब जो थे मेरे दोस्त थे, 40 साल वो मेरे साथ रहे, एक उजमन थे, एक उनका एक नाम है कश्मीरी जुबान अदब में, और खासकर उन्होंने शायरी के अलावा जो भी काम उन्होंने किया है कश्मीरी जबान की तरवीज तरक्की के लिए शायद ही तारीख उसको बुला पाएगी। एक ये, दूसरा ये कि जो हमने कश्मीरी जबान के लिए इस जबान को स्कूलों में और कॉलेजों में इंट्रोड्यूस करने के लिए 70 साल से चली आई है कश्मीर में या कश्मीर वीडियो की तरफ से, तो उसमें तो उनका एक खास रोल है हाजनी साहब का। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो वो कन्वीनर रहे, जब वो सेक्रेटरी रहे, जब वो इसको डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन में रहे या बोर्ड ऑफ सेक्रेटरी में रहे, वो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन में रहे, जहां भी रहे उन्होंने कश्मीरी के लिए काम किया है, कश्मीरी जबान के लिए काम किया, कश्मीरी जबान की तरवीज के लिए जो काम किया। आपका वीडियो नहीं आ रहा है शायद साहब, आपका वीडियो नहीं आ रहा है। वीडियो तो मैं करूंगा, यहाँ बच्चे हैं, अगर उनको कुछ
तो मैं करूंगा कोशिश, यार मैंने आता ही नहीं है मुझे ये चीजें। चलिए ठीक है, आप बता दीजिए। साथ साथ बोलिए जी। तो मैं इतना कहूंगा कि जो उनका कंट्रीब्यूशन है वो बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन है, एज राइटर का कंट्रीब्यूशन है, एज क्रिटिक इनका कंट्रीब्यूशन है, और वो शायर भी अच्छे थे जो मेरी एज के लोग हैं कश्मीरी में, तो उनमें से उनका नाम है। तो सबसे बड़ी बात मैंने जो कही आपको कि जो 70 साल से हमारा जो जुदजहद रहा है कश्मीरी जबान की तरवीज के लिए और इस जबान को स्कूल्स और कॉलेजेस में इंट्रोड्यूस करने की जितने भी दौड़ धूप हम लोगों ने की, उसमें उनकी एक खास हसीयत है अजीज हाजनी साहब की। तो दूसरा ये कि मैंने ये भी कहा कि जिस इदारे में रहे, वो पहले एजुकेशन में रहे, उसके बाद दरअसल स्कूल एजुकेशन में रहे, कल्चर ऑफिसर रहे, फिर वहाँ वो डिप्टी डायरेक्टर रहे बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन में, उसके बाद वो यूनिवर्सिटी रहे, मेरे साथ रहे वो शेखुल आलम सेंटर में, सेक्रेटरी बोर्ड भी रहे। तो मेरा ये कहने का ये मकसद है जहाँ भी रहे उन्होंने नौकरी के साथ साथ सबसे जो बड़ा काम किया है वो कश्मीरी जबान की तरवीज के लिए काम किया है, कश्मीरी जबान की तरक्की के लिए काम किया है। और वो फिर कन्वीनर भी रहे, आज भी उनकी डेथ हुई उसी में उसका एक साल था अभी, तो वहाँ भी उन्होंने आम लोगों को भी उसमें शामिल किया। जैसे कि एक ज़माना ये था कि मैं बहुत मुंसलिक रहा हूँ साहित्य अकेडमी से, हिंदुस्तान के बहुत इदारों से, मैं आज भी हूँ, लेकिन उन्होंने एक अच्छा काम किया है कि जो कश्मीरी राइटर्स हैं उनको एक जगह जमा किया, सबको अपना अपना रोल करने का मौका दिया, ये बड़ी बात होती है। इसलिए अब हमारे दरमियान हाजनी साहब नहीं रहे, लेकिन कश्मीरी जबान जब तक जिंदा है और कश्मीरी कौम जब तक जिंदा है, हम अजीज हाजनी साहब को याद करेंगे। क्योंकि मुझे लगता है कि एज कश्मीरी में कहूँगा, सबसे बड़ा जो कश्मीरी है वो वही कश्मीरी है जो कश्मीरी जबान को बोले, जो कश्मीरी शायरी को फरोग दे, इस जबान को ऐवान तक पहुंचाने में अपना रोल करे। इसलिए मुझे लगता है जो भी कश्मीरी है उसको कश्मीरी जबान का हक है, अपनी मादरी जबान का हक है, अपने मादरी वतन का हक है, और वो हक तो हाजनी साहब ने निभाया, उसके लिए हम खराज तहसीन उसको पेश करेंगे। और मैं इतना कहूंगा एज शायर, वो मेरे दोस्त थे, वो मैंने उन पर लिखा भी है, वो शायर भी अच्छे थे मॉडर्न एज में, जितने हमारे एज के जवान साल शायर, जवान साल नहीं मेरी एज के जो शायर हैं उनमें उनका भी नाम है, उनका जो जो क्रिटिसिज्म में भी उन्होंने किताब लिखी है, उन्होंने ट्रांसलेशन भी किए हैं, तो दोनों एतबार से उसका नाम जिंदा रहेगा कश्मीरी जबान में, कश्मीरी जबान की तारीख में, कश्मीरी कौम की तारीख में, और जहां भी रहे हाजनी साहब उन्होंने कश्मीरी के लिए काम किया। मैं इस वक्त एक मीटिंग में हूँ, सारे शरीफ में यूजीसी की मीटिंग है, यूनिवर्सिटी सेंट्रल यूनिवर्सिटी की मीटिंग है, उसमें हूँ मैं, तो मेरे तरफ से इतना मैं कहूँगा कि अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, और जो भी उसका आयाल है, जो उसके बच्चे हैं, उसकी बीवी है, उसका खानदान के ताल्लुक रखने वाले फर्द हैं, उनको सब्र जमील अता करे। हम इतना दुआ कर सकते हैं, हम कुछ नहीं कर सकते हैं, लेकिन हमारा खराज तहसीन उसके लिए यही, और आपका इदारा जो है साहित्य अकेडमी, मैं गुजारिश करूंगा एक मेंबर की हैसियत से कि उनका जो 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 उनका जो कंट्रीब्यूशन है जो अभी तक पब्लिक में नहीं आया, जो उन्होंने लिखा है लेकिन पब्लिक तक नहीं आया, उनको अगर आप उनके जो बच्चे हैं या हम अदीब हैं, हमारा फर्ज है कि उसको हम बचाएं और छाप कर आवाम तक ले आए। शुक्रिया। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर, आप मुझे माफ करना, मैं मीटिंग में हूँ। नहीं, बहुत शुक्रिया शाद साहब, आपने फिर भी समय निकाला, ये हाजनी साहब के प्रति आपका प्रेम है। मैं क्षमा चाहता हूँ गौरीशंकर रैना साहब से, बीच में मैं अनुरोध करता हूँ डॉक्टर गौरीशंकर रैना जी से कि वे कृपया। जी जी अनुपम जी जी, डॉक्टर अजीज हाजनी साहब कवि थे, आलोचक थे, अनुवादक थे, ये हम सब जानते हैं, लेकिन वो कन्वीनर भी थे कश्मीरी एडवाइजरी बोर्ड के, तो थे ही अभी तक, और जनरल काउंसिल में भी थे, हमारी साहित्य अकेडमी की फाइनेंस कमेटी के भी मेंबर थे, और मेरा उनका जो परिचय था बहुत देर बाद हुआ। असल में हुआ ये कि मैं उनको जानता था, सरसरी तौर पे जानता था, मुझे उनसे मुलाकातें हुई थी सरसरी तौर पे, लेकिन मुझे जब अनुवाद करना था रहमा राही साहब की कविताओं का हिंदी में, तब जब मैं रहमा राही साहब के घर में बैठा था तो उन्होंने मुझे कहा कि आपको पता है कि मैं कश्मीरी के बारे में हम
चर्चा कर रहे थे तो उन्होंने कहा कि एक बहुत ही अच्छा काम हो रहा है और सिर्फ एक शख्स कर रहा है, उनका नाम है अजीज हाजनी। तो जो मुझे मिलने की जो मैं सरसरी तौर पे मिलता था तो मेरे मन में ये इच्छा हुई कि मैं जाके अजीज हाजनी साहब से मिलूं और एक राबिदा कायम करूं और देखूं कि उन्होंने क्या किया है। ये जो सब लोग कहते हैं कि उन्होंने कश्मीर अदबी मरकज कामराज की ओर से कश्मीरी जुबान के फरोग के लिए इतना काम किया, वो उससे मैं परिचित हूं, लेकिन मैं इस व्यक्ति से मिलना चाहता हूं, बार बार मिलना चाहता हूं। लेकिन फिर संयोग से साहित्य अकादमी का ही एक वर्कशॉप था, अनुवाद का वर्कशॉप शिमला में, तो वहां मेरी इनसे बाज़ाब्ता मुलाकात हुई और वहां से हमारी, मैं ये कहूंगा कि मित्रता शुरू हुई, हमारी दोस्ती शुरू हो गई। और जहां वहां जब मैंने इनको काम करते हुए देखा, जिस तरह से मैंने उनको वहां पर उस वर्कशॉप को कंडक्ट करते देखा एज द डायरेक्टर ऑफ द वर्कशॉप, तो मुझे लगा कि ये एक साधारण व्यक्ति नहीं है। जैसे कि सब लोगों ने कहा कि वो एक तंजीम साज थे, लेकिन मुझे लगा ये उस तंजीम साजी से भी ज्यादा कहीं और थे। वो भविष्य के बारे में सोचते थे और वहां भी इन्होंने यही प्रयास किया कि जो लेखक हैं, जो युवा लेखक हैं, उन लेखों को आगे लाया जाए, उनके अनुवादों को हम आगे लाएं। और जब ये बाद में जब जम्मू एंड कश्मीर एकेडमी के सेक्रेटरी बने, तब भी इन्होंने ये कोशिश की कि मंच जो है वो युवा लेखकों को और युवा कलाकारों को मिलता रहे। जैसे कि अभी कश्मीरी से की बात तो हुई, लेकिन डोगरी, पंजाबी और पहाड़ी के लिए जो इन्होंने काम किया, उसके लिए भी स्कूलों में उसको रिवीजन कराया, सारे जितने भी वहाँ सब्जेक्ट्स थे डोगरी वगैरह के, उनका भी रिवीजन कराया। अब जो लेटेस्ट इनकी पुस्तक है आन खान, जिसके लिए इनको साहित्य अकादमी अवार्ड, और इनकी ये बहुत इच्छा थी कि उसका अनुवाद हो जाए, और उसका अंग्रेजी में तो अनुवाद हो ही गया, और हिंदी में मेरा ये था कि उनके रहते हो जाता तो बहुत अच्छा था, लेकिन मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो समय पे हो जाए। लेकिन इसी तरह से जब एंथोलॉजी की, कश्मीरी कहानियों की एंथोलॉजी जब उन्होंने लास्ट टाइम हम मिले थे तो उस पर बात हुई, तो उस एंथोलॉजी में भी इनका ये था कि जो मास्टर्स हैं, मास्टर्स तो हैं ही हैं, लेकिन उसमें जो युवा लोग हैं उनका होना बहुत ज़रूरी है और युवाओं का पार्टिसिपेशन उसमें बहुत ज़रूरी है। तो मैं ये कहूँगा कि उनके ये एक कल्चरल एक्टिविस्ट भी थे, एक मोटिवेटर भी थे, और सबसे बड़ी बात विल पावर। लास्ट ईयर जब इनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई थी और मैं एक बार मिलने गया था इनसे हॉस्पिटल में, तो मैंने देखा कि इनका ये उस समय भी साहित्य के बारे में, साहित्य अकादमी की जो हम लोग काम करते हैं, आतिश साहब हैं वहाँ पर और हम बाकी सारे लोग जो मेंबर हैं कश्मीरी एडवाइजरी बोर्ड के, और किस तरह से हमको वो सारे जितने भी लोगों के जो असाइनमेंट्स है उन पर किस तरह से काम होना चाहिए, वो चिंता इस समय उनको हॉस्पिटल में भी थी और उस समय भी और उसके बाद भी जब हम बात करते रहते थे तो इनको ये जीते थे, साहित्य को जीते थे और साहित्य में ही साहित्य। और मुझे लगता है कि अब जब वो हमारे साथ नहीं है और उनका न होना बहुत ही खेदपूर्ण है, और अब जब वो हमारे साथ नहीं है, जो कि वो अधूरे काम है वैसे भी, और जो कश्मीरी एडवाइजरी बोर्ड है उसके माध्यम से भी हम उन सभी काम, वही वो सारे काम पूरा करने की कोशिश करेंगे, और ये हमारा मिशन होना चाहिए। जैसे कि बाकी वक्ताओं ने भी कहा कि उनका जो काम है, जो उन्होंने जो छोड़ा हुआ है बाहर, वो अधूरा है, या जो कि लिखा गया है और जो कि छपा नहीं है उसका प्रकाशन होना चाहिए, उनके अनुवाद होने चाहिए। तो मैं तो मित्र था उनका, हमारी तो फिर प्रगाढ़ मित्रता हो गई थी, तो मैं मित्र को तो हमेशा ही मिस करता रहूंगा, आई विल ऑलवेज मिस हिम। मैं उन्हें इस अवसर पर विनम्र श्रद्धांजलि देता हूँ। बहुत धन्यवाद, बहुत धन्यवाद डॉक्टर गौरीशंकर रैना जी। अब मैं अमीन भट्ट साहब से अनुरोध करता हूं कि वे दो शब्द। फर्स्ट ऑफ ऑल अ वेरी गुड आफ्टरनून टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स इन दिस वेबिनार। एज प्रेसिडेंट ऑफ अदबी मरकज कमराज आई प्लेस ऑन रिकॉर्ड माय ग्रेटिट्यूड एंड थैंक्स टू साहित्य अकेडमी फॉर होल्डिंग दिस सेशन व्हिच इज
in itself a recognition of the contribution made by my friend, colleague, Dr. Aziz Hajni, the promotion of literature, culture in Jammu and Kashmir, with special reference to Kashmiri language. Since most of the speakers have spoken at length and elucidated his contributions, I will be very brief in my whatever I have to say. बहुत सारे इसमें जो हमारे दोस्त बैठे हैं वो हिंदी उर्दू हिंदुस्तानी को समझते हैं इसलिए इट्स बेटर टू स्पीक आई वुड प्रेफर टू स्पीक इन कश्मीरी बट माय नॉन कश्मीरी फ्रेंड्स विल हैव अ प्रॉब्लम इन आइडेंटिफाइंग विद दैट लैंग्वेज तो मैं दो तीन बातें कहना चाहूँगा आई हैव हैड द ऑनर एंड प्लेजर ऑफ बीइंग associated with Aziz Hajni as a friend, as a colleague. I think in this forum, I can claim to have had the longest association with him. We have grown together and we grew through ranks with effort, with hard work, with mutual trust, understanding, and a commitment for a cause. जो कुछ कहा गया है मैं उसको repeat नहीं करूँगा. लेकिन एक चीज को कतई तौर पे नज़रअंदाज नहीं किया जाना चाहिए कि अज़ीज़ हाजनी चाहे वो जब अदबी मरकज़ कमराज के ज़िम्मेदार बन गए बस जनरल सेक्रेटरी के या फिर प्रेसिडेंट बने और हमने इकट्ठे काम किया वो प्रेसिडेंट थे मैं जनरल सेक्रेटरी था या उसके बाद जब शुजात मरहूम अदबी मरकज़ कमराज में थे उनके साथ भी इकट्ठे रहे ये काम नॉन और गवर्नमेंटल सतह पे एक वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन का है विच हैज़ ए वेरी जेन्युइन क्लेम ऑफ बीइंग द ओल्डेस्ट एंड द लार्जेस्ट फेडरेशन ऑफ कल्चरल ऑर्गेनाइजेशंस ऑफ कश्मीर ये काम एक कॉन्फ्लिक्ट जोन में हो रहा था और कॉन्फ्लिक्ट जोन में जब आप एक कल्चरल नैरेटिव को बिल्ड करते हैं एक लैंग्वेज नैरेटिव को बिल्ड करते हैं इट इज़ नॉट ए रिस्क फ्री एक्टिविटी देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ shades of political opinion which would expect you to tilt it this way or that way and then to maintain a kind of neutrality into it and keep it confined to its essence is not an easy thing to do. Lekin Dr. Aziz Hajni was very clear in his perception, in his conception of what we are doing, to what we are doing, why we are doing and how we will pursue it. उनकी लीडरशिप क्वालिटीज उनकी ऑर्गेनाइजिंग कैपेसिटीज से ज्यादा बढ़ के मैं उस कमिटमेंट को सल्यूट करना चाहूंगा जो वो ऑल अलोंग हिज लाइफ ही लिव्ड एक दूसरी बात ये कि साहित्य एकेडमी एक बाग है जो पूरे हिंदुस्तान के तहजीबी सकाफती मंजरनामे को अदबी मंजरनामे के जरिए उजागर करता है लेकिन जम्मू कश्मीर कल्चरल एकेडमी उसकी एक नर्सरी है जहाँ से लिखने वाले ग्रो होते हैं और जो आगे चल के एक नेशनल लेवल का उनको एक एक्सपोजर मिलता है उन्होंने कल्चरल अकादमी में जो काम किया और जिस तरह से उसको एक नया विजन दे दिया उसकी वर्किंग को जिस तरह से उन्हें डाइवर्सिफाई करके घर घर की आवाज बना दिया वो कल्चरल अकादमी की तारीख का एक सुनहरी बाब है लेकिन हमारी ट्रेजिडी यह है कि आज वही कल्चरल अकादमी पिछले 3 साल से डिफंक्ट है और उसको अब उस तरह से काम करने की तरफ धकेला जा रहा है कि हमें लगता है कि इट इज अ वर्चुअल शट ऑफ ए कल्चरल इंस्टीट्यूशन आई डोंट नो कि एडमिनिस्ट्रेटिवली हाउ इट विल बी पॉसिबल फॉर द साहित्य एकेडमी टू इंटरवीन इन दिस मैटर बट इट विल बी माय हम्बल रिक्वेस्ट दैट साहित्य एकेडमी एज द parent body or I should say an umbrella of the entire literary activity across the country should oversee what cultural academy is doing and if it is not functional and it should use this influence and tell this JK administration that this is a cultural institution which has its own history which has its own contribution बिकॉज मैं मुझे ये महसूस होता है कि आज हाजनी साहब की रूह बेकरार होगी कि वो इदारा जो एक
घर घर की आवाज बनने जा रहा था हमारे तहजीब तमद्दुन के हवाले से, वो आज एक खस्तगी और बेचारगी का शिकार है। अदबी मरकज कमराज में डॉक्टर अजीज हाजनी ने जो काम किया है वो एक और सुनहरी बाब है जिसे दोहराने की जरूरत नहीं है। हमारी जो लिसानी तहरीक है वो आज भी बहुत सारे चैलेंजेस का सामना कर रही है और कदम कदम पे हम ये महसूस करते हैं। कल की एक डेवलपमेंट है, मैं उस पर ज्यादा वजाहत यहाँ नहीं करना चाहूँगा बिकॉज ये जो इजलास है ये एक ताज़ियती इजलास है, तो मैं रात 12-1 बजे अपने आप से सवाल पूछ रहा था कि आज की तारीख में इस किस्म के एक सेंसिटिव इशू पे मैं किससे मशवरा करूं। हाजनी साहब होते तो मैं चैन की नींद सो जाता और सुबह उठ के उनका फोन आ जाता कि भाई ये मामला है, इसको इस तरह से हैंडल करने की जरूरत है, यहाँ तुम्हें ऐसा करना पड़ेगा। तो मैंने आई हैव लॉस्ट ए फ्रेंड, आई हैव लॉस्ट ए गाइड, मेरे लिए तो ये जब उनके यहाँ चौथे की रस्म थी जिसको हम चहारुम भी कहते हैं, तो उनका जो ताज़ियती इजलास था वो 7.5 घंटे चला और उसमें भी बहुत सारे लोग फिर हमसे नाराज थे कि उन्हें वक्त नहीं मिला बोलने के लिए। तो वहाँ एक साहिब ने ये कहा कि अमीन भट्ट की ट्रेजिडी ये है कि इसकी 2 किडनीज जो हैं वो इससे जुदा हो गई, पहले शुजात और अब अजीज़ हाजनी, और यही मेरा सानहा यही है। लेकिन मैंने देखा अजीज़ हाजनी चाहे किसी भी किस्म के मुश्किलात में रहे वो अपने उस काज के साथ जो कश्मीर की तहजीब और सकाफती शनाख्त के हवाले से है उसमें जुटे रहे। वो इस बात से बिल्कुल बेपरवाह कि उनकी ज़ाती मसरूफियात, उनके ज़ाती मामलात, उनके ज़ाती मसाइल, उनकी क्या अहमियत है, उनकी क्या, उनका क्या तकाजा है, तो हम उनके उस मिशन को चाहे वो साहित्य एकेडमी के बैनर के नीचे है, अदबी मरकज कमराज के बैनर के नीचे है, या फॉर दैट मैटर जम्मू कश्मीर कल्चरल एकेडमी के हवाले से है, हम उसको परस्यू करेंगे अपनी ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे, इंडिविजुअल लेवल पे, और जो उनका पर्सनल कंट्रीब्यूशन है यहाँ उनकी किताबों के हवाले से जिक्र चला तो हमारे अभी 3 किताबें जो हैं वो ऑलरेडी प्रिंटेड फॉर्म में हैं और उनका जो चहलुम होगा 40वां उसमें एक बहुत बड़ा इजलास हाजन में होगा जो उनका आबाई इलाका है, हमारा यूनिट है हलका अदब सोनावारी, उसके अहतमाम से होगा, अदबी मरकज कमराज की सरपरस्ती में होगा और वहाँ उसमें से कुछ किताबें उनकी रस्म रोनुमाई होगी और बाकी किताबों पे काम हो रहा है। मुझे इस बात का भी फख्र है कि मेरा भतीजा अजहर और आमिर और उनकी जो दुख्तर नेक अख्तर है ये तीनों बच्चे इस बात के लिए कमिटेड है कि वो अपनी बाप की वरासत को, उस मकान को नहीं समझते जो उन्होंने बड़े शौक से बनाया, उस जमीन को नहीं समझते जो उन्हें विरसे में मिला या जो उन्होंने हासिल की, या कोई रुपए पैसे उनका विरसा नहीं समझते, बल्कि अजीज हाजनी ने जो कश्मीरी अदब के लिए, कश्मीरी जुबान के लिए जिंदगी भर काम किया है वो उसी को अपनी सबसे बड़ी विरासत समझते हैं और उन्होंने बरसर आम ये ऐलान किया है कि हम उस विरासत को जिंदा रखेंगे, उसको आगे बढ़ाएंगे। जैसे अजीज हाजनी लीडर होके एक सोल्जर की तरह काम करते थे, हम लोग भी इसी कारवान के सिपाहियों की तरह काम करेंगे। मेरा उनको खराज तहसीन और मेरे अपने दोस्त भाई जो मुझसे बिछड़ गया उसको मेरा खराज अकीदत और कल्चरल साहित्य एकेडमी को का बहुत बहुत धन्यवाद, खासकर मिस्टर राव जिन्होंने ये इनिशिएटिव लिया, गुलाम नबी आतिश साहब जो इस वक्त हमें यहाँ पे लीड कर रहे हैं साहित्य एकेडमी के बैनर के तले, या उनके साथ जो टीम है उन सब का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं इस बात के लिए माजरत खा हूँ कि ये लिंक पता नहीं कोई कम्युनिकेशन गैप था, मुझे नहीं मिला था एडवांस में, तो मैंने अजहर से फिर मांगा तो आतिश साहब को फोन किया, वो नहीं उठा पाए क्योंकि वो शायद लाइव थे उस वक्त, बीच में यहाँ सिग्नल का प्रॉब्लम था जहाँ मैं बैठा था, इसलिए मुझे आउटडोर में आके I don't know if the video is clear, but I have tried to find a spot where there's a clear signal for audio. Thank you very much, and my thanks. Thank you. Who have expressed their valuable views about Dr. Hajni and the total cultural scenario of Jammu and Kashmir. Thank you very much. God bless you all. बहुत शुक्रिया अमीन साहब. अब मैं शबनम तिलगामी साहब से अनुरोध करता हूं कि बहुत ही संक्षेप में अपनी बात रखें। बहुत बहुत शुक्रिया अनुपम जी।
पहले तो मैं वीडियो देख रहा था सारा यूट्यूब पर, जिससे भी का मैंने सुना, लेकिन फिर मैंने आपसे रिक्वेस्ट की कि मुझे लिख दीजिए, तो आपने लिख दी, उसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं सभी लोगों का जो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं, राव साहब का भी बहुत ही मशहूर हूँ कि साहित्य अकेडमी ने ये प्रोग्राम हाजनी साहब के मुतलिक नकद किया। मेरी मैं बहुत ही बदनसीब आदमी हूँ कि मैं हाजनी साहब का अजीज तरीन बच्चों में से एक बच्चा हूँ, जिनकी ज़िंदगी में अगर कुछ है तो वो अजीज अल्लाह के बाद अजीज हाजनी का है। मैं लेकिन मैं शायद आप सब लोग जानते हैं कि अपनी बीमारी की वजह से उनकी किसी ताज़ियती मजलिस या तकरीब में शिरकत नहीं कर सका, लेकिन आज जब यूट्यूब पे मैं देख रहा था ये सुबह से, तो मुझे रहा नहीं गया, मैंने मेहमानों को दूसरे कमरे में बिठाया और खुद आपसे रिक्वेस्ट की मुझे लिंक दीजिए। हकीकत यह है कि अजीज हाजनी आपकी ज़िंदगी कर चुकी, जैसे उन्होंने कहा, प्रोफेसर बशर बशीर साहब ने कहा या शहदा साहब ने कहा कि उन्होंने मुख्तसर ज़िंदगी गुजारी, या जमान साहब ने कहा फरमाया कि उन्होंने कम वक्त में बहुत ज़्यादा किया, शायद उन्हें मालूम था कि उन्हें बहुत जल्द इस दुनिया से चले जाना है। लेकिन अजीज हाजनी साहब का जाना ना सिर्फ मुझ जैसे चंद नौजवानों के लिए या नए लिखने वालों के लिए नुकसान है, बल्कि ये पूरे कश्मीरी जुबान के पढ़ने वालों लिखने वालों के लिए बहुत ही बड़ा नुकसान है। मैं असीर साहब की बात से मुतफिक हूँ कि जब तक अजीज हाजनी साहब अदबी मरकज़ कमराज सिर्फ अदबी मरकज़ कमराज से वाबस्ता थे, इसके सदर थे या जनरल सेक्रेटरी रहे, तब तक सिर्फ ये कश्मीर के लिए, कश्मीरी जुबान के लिए बात कर रहे थे, कश्मीरी जुबान के लिए लड़ते थे। और जब उन्होंने ओहदा संभाला सेक्रेटरी कल्चरल अकेडमी का, तो उस वक्त उन्होंने हर जुबान जो जम्मू कश्मीर में बोली जाती है या नेशनल लेवल पे बोली जाती है जुबान, नेशनल सतह की इम्पोर्टेंस जिस जुबान को है, उसके लिए उन्होंने लड़ा और अपना हक हर जुबान को दिलाने की कोशिश की और बल्कि दिलाया भी। और जैसे उन्होंने सही फरमाया बेताब साहब ने कि ये वही एक हाजनी साहब थे जिनके दौर में जम्मू में अभिनव थिएटर में 3 रोज़ा मतलब मल्टीलिंगुअल एक कॉन्फ्रेंस हुई। तो मेरे लिए ना कोई, मेरे पास यह है वो अल्फाज ही नहीं है कि मैं अपने मोहसिन, अपने बाप जो कि मुझे बिल्कुल अपना बेटा समझते थे और मैं आज भी उनको अपना बाप समझता हूँ, अपना वालिद के बराबर समझता हूँ, कि मेरे लिए मेरे पास कोई अल्फाज है ही नहीं कि मैं उन्हें खराज इकदत पेश करूँ। बस अल्लाह ताला से यही दुआ है कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसालत से उन्हें जन्नत में अब जगह फरमाए। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया शबनम साहब। शाकिर सफी साहब से अनुरोध है कि वे 2 शब्द। शुक्रिया सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं सबसे पहले माजरत का हूँ, कुछ दफ्तरी कामों की वजह से मैं वक्त पर ज्वाइन नहीं कर सका, सभी लोगों से इसके लिए मैं बहुत माजरत चाहता हूँ। और इससे ज्यादा बदकिस्मती कोई और नहीं हो सकती है कि जिन शख्सियत को मैंने जिंदगी में बहुत ज्यादा अजीज रखा है, बहुत चाहा है, उनकी ताजियत के मुतलिक प्रोग्राम हो और मैं वक्त पर ना आऊं, तो मैं समझता हूं कि ये बदनसीबी है और बदनसीबी के सिवा कोई और चीज नहीं। मरहूम मगफूर अजीज हाजनी साहब के साथ मेरे ताल्लुकात जो है, उनकी फहरिस्त जो है वो बहुत लंबी है और इतनी लंबी है कि मैं 2-4 मिनट में उसको बयान नहीं कर सकता हूं, क्योंकि एक ये कि वो मेरे गुरु रहे हैं, मैं उनसे पढ़ा हूं, उनकी सोहबत में बैठा हूं, उनके असर में पला बड़ा, उनसे मैंने मार भी खाई है, ये मैं एतराफ़ करता हूं कि एक बार नहीं 2-3 बार मैंने जिंदगी में उनके हाथ के थप्पड़ खाए होंगे। और ये मेरी एक उनके साथ रिलेशन है, एक रिश्ता ये है। और दूसरा रिश्ता मेरा ये उनके साथ है कि मैंने उनके साथ काम भी किया है, काम ये कि वो जब जम्मू कश्मीर स्टेट बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन में डिप्टी डायरेक्टर एकेडमिक्स के ओहदे पर थे, तब हम जब कश्मीरी के लिए और उर्दू के लिए किताबें तैयार हो रही थी, आतिश साहब हुआ करते थे, अल्लाह इनकी उम्र दराज करें, उसमें उनके मातहत रह के, उसमें उनके साथ रह के हमने काम करने का मौका हासिल किया है। और वहां पर उनकी जिंदगी का एक और डायमेंशन जो है वो देखने को मिला है कि एक शफीक रहबर की हैसियत से तो मैं उनको पहले ही जानता था, एक उस्ताद की हैसियत से उनको पहले ही जानता था,
और एक जब ऑफिसर की हैसियत से मैंने उनको जाना, तो आज तक मिसालें देते हैं हम जब उनके साथ काम करने का, जो अलग से एक मजा था, अलग से एक ढंग था, अलग से एक तरीका था उनको अपने सबॉर्डिनेट्स को हैंडल करने का, अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ पेश आने का। तो वो जो माथा तमला होता है उसके साथ कभी भी वो गैप नहीं रखते थे। मैं आपको एक दो वाकात के आईने में अजीज हाजनी साहब की शख्सियत की एक दो झलक दिखाना चाहता हूँ, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड कि वो कितने बड़े विजनरी थे। मैं जब स्कूली तालिबे इल्म था, कोई सातवीं आठवीं जमात में, आई वॉज एन ऑर्डिनरी स्टूडेंट, जैसे कोई आम तालिबे इल्म होते हैं, मैं भी वैसा ही एक तालिबे इल्म था। एक आम घराने से मेरा ताल्लुक था, जहाँ बहुत ज्यादा पढ़े लिखे लोग नहीं थे, हालांकि मेरे अब्बा सरकारी मुलाजिम थे, घर में चचा पढ़े लिखे थे, लेकिन उस कदर जो आज की जिसको हम कहते हैं कि इल्मी लिहाज से बहुत बड़ा घराना हो, ऐसा कुछ नहीं था। तो सातवीं जमात में कोई एक कश्मीरी डिबेट होना था, अदबी मरकज कमराज करता था, डिविजनल लेवल के डिबेट्स होते थे, लेकिन उसकी शुरुआत जो थी वो पहले जोनल लेवल पर होती थी, जोनल लेवल के बाद फिर वो डिस्ट्रिक्ट लेवल्स के होते थे, और डिस्ट्रिक्ट लेवल के बाद फिर डिविजनल लेवल का होता था। तो जोनल लेवल के लिए स्कूल से बच्चों को जब चुनने की बारी आई, तो मुझे कहा गया, हाजनी साहब ने मुझे, आप खड़े हो जाओ। तब तक मैं कोई डिबेटर विबेटर नहीं था, आई वॉज अ सिंपल ऑर्डिनरी स्टूडेंट, एंड नोबडी वुड हैव एक्सपेक्टेड कि आई कैन बी अ डिबेटर एंड आई कैन डिबेट ऑन सर्टन इश्यूज, आई कैन स्पीक ऑन माइक ऑन स्टेज, इट वॉज नेवर पॉसिबल। मुझे भी खुद लगता था कि मैं नहीं कर सकता हूँ, बट उन्होंने मुझे उठाया और कहा कि आपको पार्टिसिपेट करना है। आई वॉज स्टंड एट दैट टाइम कि मैं नहीं कर सकता हूँ सर, मैंने हज चंतागोई नहीं, मैंने कश्मीरी में रिप्लाइड इन कश्मीरी, मैंने हज तागिन, मैंने वो भी हिचके, उसने बोला क्यों से कह तगिन, क्यों नहीं आएगा आपको। तो दो टीचर्स थे, तो मुझे उठा के किया कल, कहा कि दूसरी टीचर को कहा कि यज कर जनता यार, तो उनने एक मजमून मुझे लिख के दिया। आई रिमेम्बर इवन द उसका उनवान जो था डिबेट का, वो था कश जबान मसाइलिस्तान, कश्मीरी जबान के मसाइल जो है उसके मुतलिक था वो। इट वॉज वे बैक इन 1887 और 88, ये था 88 या 87 का मसला है। तो वहां जोनल लेवल के डिबेट में मुझे पहली पोजीशन मिली, फिर डिस्ट्रिक्ट लेवल के डिबेट में हाजनी साहब ने मुझे खुद ये मजमून लिख के दिया, उसका उनवान था कश्मीरी जबान छा जरिए तालीम बन पितुर, क्या कश्मीरी जबान में को मैं जरिए तालीम बनने की सलाहियत है। उस डिबेट में भी मुझे पहली पोजीशन मिली, फिर डिविजनल लेवल का जो हुआ उसमें भी मुझे पहली पोजीशन मिली। बाद में मैं आई टर्न टू बी अ वेरी गुड डिबेटर, मैंने फिर नेशनल और बाकी लेवल्स के यूनिवर्सिटी बाकी जगहों पर जब तक मेरा मैं स्टूडेंट रहा डिबेट्स में हिस्सा लेता रहा, लेकिन आज भी मैं सोच रहा हूँ कभी कभार कि मुझे तो कुछ आता ही नहीं था, और कभी मैंने किसी डिबेट में उनके सामने शिरकत ही नहीं करी थी। उनको ये पोटेंशियल जो मेरे अंदर था, ये कैसे पता चला उनको कि मैं हो सकता हूँ, आई कैन बी अ डिबेटर। ये एक जो जिनको हम एक विजनरी टीचर बोलते हैं, विजनरी उस्ताद जो थे, और वो विजन उनका जो है वो सिर्फ वहां तक महदूद नहीं था, बल्कि जितने भी बड़े काम हो सकते हैं, ये तो मैंने एक छोटे डायमेंशन लेके इसका तज़किरा किया, लेकिन जो इसके बड़े डायमेंशन हो सकते हैं उनमें भी उनका विजन ऐसा ही होता था। वो किसी चीज पे भी नजर डालते और उनको पता चलता था कि इसके प्रॉज और कॉन्स क्या हो सकते हैं, इसके एक्सपेक्टेशनल लेवल्स क्या हो सकती है कि ये कहाँ तक पहुंच सकता है। और इसीलिए जब उन्होंने डायरेक्टरेट ऑफ स्कूल एजुकेशन में कल्चरल एजुकेशन विंग की बुनियाद डाली, आज मुझे लगता है आज जब NEP को हम पढ़ते हैं, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को जब हम पढ़ते हैं, तो हम ये करते हैं कि हम कहते हैं कि अब जो हमारी लोकल लैंग्वेजेस है उनका उनके बारे में अब हमने संजीदगी के साथ नेशनल लेवल पर सोचना शुरू कर दिया है। हमारा जो लोकल कल्चर है, हमारी जो सभ्यताएं हैं भिन्न भिन्न प्रकार की, और हमारा जो अपने कल्चर्स है, हिंदुस्तान चूंकि कसीरुल कल्चरल मुल्क है, यहाँ पर मल्टीलिंग्विलिज्म है, इन सब चीजों को प्रिजर्व करने की जो आज बात हो रही है, हाजनी साहब ने 90s में ये किया। 90s में उन्होंने कल्चरल एजुकेशन विंग, जहां पर उन्होंने कोशिश करी कि कल्चर और लैंग्वेज को जब तक आप एजुकेशन के साथ नहीं जोड़ेंगे, जब तक आप टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के साथ नहीं जोड़ेंगे, इट इज वेरी डिफिकल्ट टू प्रिजर्व इट। वो चाहे किसी भी नवियत का कल्चर हो, वो चाहे किसी भी नवियत की जबान हो, वो उनको 90 में भाग गया था, और आज 2020 में मुल्क की सतह पर एक ऐसा निज़ाम वजूद में आ रहा है दरस व तदरीस का, एक ऐसा निज़ाम वजूद में आ रहा है टीचिंग लर्निंग का, और जहां पर अब हम ये कह रहे हैं कि जब तक न जबान को, जब तक न तहजीब सकाफत को एजुकेशन के साथ जोड़ा जाए, तब तक इसको मुकम्मल तौर पर इसका तहफ्फुज़ नहीं किया जा सकता है। और वाइस वर्सा कि अगर आप
एजुकेशन को इम्प्रूव करना चाहते हैं, अगर आप सही मानों में तालीम देना चाहते हैं, एक साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करना चाहते हैं, सो इट इज इम्पॉर्टेंट कि आप बच्चों को अपनी जबान में सिखाओ, मादरी जबान में सिखाओ, तब जाके उनको बातें जो हैं वो उनको समझ में आ जाएगी। ये बहुत पहले वो सोच चुके थे, तो तब भी इनका विजन बहुत बड़ा था। हमने बहुत लाइटली लिया था कि कल्चरल एजुकेशन विंग, ड्रामा शामा कुछ इधर उधर, लेकिन विजन उनके उसके पीछे जो था वो बहुत बड़ा था, नजरिया बहुत बड़ा था। तो बार बार मेरी जिंदगी में उनके साथ जिस किस्म के भी ताल्लुकात रहे हैं, जितने भी ताल्लुकात रहे, मैं जाती तौर पर ये मानता हूं कि शायद इतना इस पूरी वादी में, पूरी फ्रेटर्निटी में किसी का नुकसान नहीं हुआ है हाजनी साहब के चले जाने से जितना मेरा हुआ है। आई एडमिट इट, क्योंकि मेरे पीछे खड़े थे, मैं हल्का यादव सोनावारी का हाल ही में प्रेसिडेंट बना हूं, और जो काम करने का मुझे अब आगे ले जाके काम करने थे, आगे बढ़ के काम करने थे, तो मुझे ये अपनी जगह पर ये इत्मीनान था कि मेरे पीछे एक शख्सियत खड़ी है, मेरे पीछे एक पहाड़ खड़ा है, मेरे पीछे एक तहजीब खड़ी है, मेरे पीछे एक जबान का रखवाला खड़ा है। मैं जो स्टेप्स आगे लूंगा, अगर किसी के साथ कभी अल्लाह बचाए कोई ऐसी बात भी हो जाए कि मुझे पीछे धकेलने की कोशिश की जाएगी, तो मेरे पीछे एक चीज खड़ी है, एक पहाड़ खड़ा है जो मुझे पीछे, वहां से पीछे मुझे कोई शायद नहीं धकेल सकेगा। तो एक ये कि दूसरा, वो हर बात पर, हर मामले पर मुझे उनसे मशावरत की जरूरत पड़ती थी, और शायद ही पिछले 4-5 साल में मैंने कोई भी ऐसा काम किया होगा, वो चाहे अदब के लिहाज से हो, वो चाहे जबान के लिहाज से हो, वो चाहे सकाफत के लिहाज से हो, शायद जिसमें मैंने उनसे मशावरत नहीं ली हो, जिसमें मैंने उनका मशवरा न लिया हो, और जिसमें, और वो हर मामले में जो भी जिंदगी का, एजुकेशन का मामला हो, वो मुझे रास्ता दिखाते थे। ही वॉज माई मेंटोर, ही वॉज माई गाइड। मैंने इसीलिए कहा कि आई एम इन सच अ सिचुएशन वेयर आई कुड नॉट एक्सप्रेस माई फीलिंग्स। मेरा जाती तौर पर बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है। मैं अपनी जात की बात करूंगा, अजहर के तो वो वालिद थे, और मेरे वालिद से बढ़कर बहुत सारे रिश्ते, और वो बार बार अजहर को ये कहते थे कि ये आपका बड़ा भाई है, कोई भी मसला हो, पूछना हो, उनसे बात कीजिए। लेकिन वो मैं ये मानता हूं कि मेरे सिर्फ वो वालिद नहीं थे, बल्कि मेरी जो अपब्रिंगिंग हुई है, मुझे जो यहाँ तक जितना मैं वो 5'9" का हुआ हूँ, तो कोई 3 फुट के कद से यहाँ तक बढ़ने में वो उनका साया मुझ पर रहा है, उनकी नजरें मुझ पर रही है। तो इसके अलावा मैं जो पढ़ा हूँ या लिखा हूँ, मैं उर्दू का असल में तालिबे इल्म हूँ, मैं उर्दू पढ़ाता हूँ, लेकिन मैं लिखता कश्मीरी में, मैं तहरीक कश्मीरी जबान की चलाता हूँ, मैं बात कश्मीरी के लिए करता हूँ। इसकी सबसे बड़ी वजह है अजीज हाजिनी, इनकी वजह से मैं इस मूवमेंट के साथ जुड़ा हूँ, उनकी वजह से मैं इसके साथ लगा हुआ हूँ। तो ये आप अंदाजा लगाइए उनकी शख्सियत का क्या एजाज था, कि एक शख्स जिसने पूरी जिंदगी उर्दू पढ़ी है, और उर्दू में आई बी फीलिंग कंफर्टेबल बात करने में, लिखने में, लेकिन मैं उर्दू के लिए नहीं, लिखता कश्मीरी हूँ, पढ़ता कश्मीरी हूँ, सोचता कश्मीरी में हूँ। और उनके जाने से मुझे लगता है कि और लोगों को तो हुआ ही हुआ है, पूरी कश्मीरी कौम को हुआ ही हुआ है, कश्मीरी जबान को हुआ ही हुआ है, लेकिन मुझे बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है जाती तौर पर। मैं शायद ही कोई और शख्स आके वो भरपाई कर सकता है, वो जगह ले सकता है जहां पर मेरी जिंदगी में अजीज हाजनी थे। और मैं अल्लाह से यही दुआ करूंगा, इसके सिवा हम और कुछ कर नहीं सकते, एक तो सब्र, और दूसरा ये कि अल्लाह उन्हें जवार रहमत में जगह दे, उनकी मगफिरत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, और उन्हें अपने जो पसंदीदा बंदे होते हैं उनमें शामिल फरमाए। और यहाँ पर जितने भी लोग हैं, आतिश साहब से लेके मेरे मुकर्रम व मोहतरम उस्ताद जमान साहब बैठे हैं, फारूक फयाज साहब बैठे हैं, जम्मू से कुछ लोग हैं, दिल्ली से कुछ लोग हैं, उनसे मेरी यही गुजारिश है कि उनका जो मिशन था, ये तो सब कमिटेड है मिशन के लिए, मेरी गुजारिश मैं करूं उनसे या ना करूं, अमीन साहब अदबी मरकज कमराज के सदर है, तो वो अजीज हाजिनी का जो कमिटमेंट था कश्मीरी लैंग्वेज मूवमेंट और कश्मीरी कल्चरल मूवमेंट के तई, वो उस कमिटमेंट में जो इंथ्यूजियाज्म था, इवन अप टू द डेथ, वो इंथ्यूजियाज्म कहीं ना कहीं हम सबको पैदा करना होगा। अगर हम हकीकी मानों में चाहेंगे कि हम सही वरसा है उनके, हम सही उनके बाद इस तहरीक को आगे बढ़ाने वाले हैं, तो वो कमिटमेंट की सतह में वो उसमें वो इंथ्यूजियाज्म लाने की जरूरत है जो मरते वक्त तक अजीज हाजिनी के इसमें दिल में थी और उसके जज्बे में थी, वो जुनून की हद तक इस तहरीक से वाबस्ता थे। मैं एक और वाका आखिर पर शेयर करूंगा। दरअसल थोड़ा सा समय कम पड़ रहा है, हमें अजहर से भी
दो मिनट के लिए, क्योंकि एक बजे तक का समय था, हम जल्दी जल्दी समाप्त कर रहे हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और और अल्लाह से दुआ है कि वो हाजनी साहब को जन्नत दें और हम सबको तौफीक दे के हम उनके मिशन को आगे बढ़ाएं। शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया मुझे। मैं अब अजहर हाजनी से अनुरोध करता हूँ कि वे दो शब्द। मैं इब्राहिम जौक के इस शेर से शुरुआत करता हूँ कि लाई हयात आए कजा ले चली चले, लाई हयात आए कजा ले चली चले, अपनी खुशी ना आए ना अपनी खुशी चले। मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ साहित्य अकेडमी के ऑनरेबल सेक्रेटरी के असराव साहब का, अनुपम जी आपका, और मुख्तलिफ जो हिंदुस्तान में बोली जाने वाली जुबानें हैं उनके कन्वीनर्स भी इस सेशन में शामिल रहे। आपका भी बेहद शुक्रगुजार हूँ कि मेरे मरहूम वालिद मोहतरम के हवाले से इस खुसूसी सेशन का एहतमाम किया गया, आप शामिल रहे। मैं जज्बाती हो रहा हूँ लेकिन हकीकत यह है कि मेरे वालिद जिंदगी भर शोरा को, कलमकारों को और अदीबों को याद करते रहे। अक्सर बेशतर हमारे घर पर बैनर्स होते थे, जो बैनर्स किसी अदीब कलमकार शायर की जिंदगी, उनके अदबी कारनामों के हवाले से तकारीब जब मुनाकिद होती थी उनके हवाले से वो बैनर्स हमारे पास होते थे, तो हम उनसे पूछा करते थे डैड ये क्या है, तो वो बोलते थे कि हम इन अदीबों के बुरसा में से हैं, हम पर ये जिम्मेदारी आयद होती है कि हम इनको याद करें, इनको खराज तहसीन पेश करें और इनको इनके अदबी कारनामों के हवाले से लोगों को आगाह करें। आज मेरे वालिद मोहतरम को जब आप याद कर रहे हैं तो मैं जज्बाती भी हो रहा हूँ, लेकिन खुशी इस बात की है कि आपने उनसे बेलोस मोहब्बत की है। मेरे वालिद के कई दोस्त हैं, लातादा दोस्त हैं जो हमारे घर पहुंचे, उनके चाहरुम पर या अभी भी लगातार वो मेहमानों का सिलसिला घर आना वो जारी है। मैं सिर्फ कश्मीर से, जम्मू से, दिल्ली से हाल ही में गौरी शंकर रैना अंकल आए थे, मैं इनका भी बेहद शुक्रगुजार हूँ। और इस जो आज ये सेशन बुलाया गया है वर्चुअल मोड के जरिए, इसमें भी उनके जो अजीज तरीन उनके साथी रहे हैं, दोस्त रहे हैं, वो इसमें शमूलियत कर रहे हैं, मुझे खुशी इस बात की है। दो तीन चीजें मुझे बोलनी है, अगर वक्त इजाजत देता है तो मुझे बोलने की इजाजत दे। एक तो ये मैं बता दूं कि एक तो खैर उनकी जो अदबी जिंदगी रही है, अदबी कारनामे उनके, उससे तो आप सब वाकिफ हैं, मुझसे ज्यादा आप उनके बहुत करीबी साथी रहे हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि मरने के दौरान भी जो उनके आखिरी आयाम थे, आखिरी माह, तब भी वो कितने स्ट्रांग रहे और उनकी कमिटमेंट किस तरह की थी कश्मीरी जुबान के हवाले से। शाकिर शफी साहब अभी एक बात बोलने जा रहे थे जो अब मैं मुकम्मल करूंगा। शाकिर साहब मेरे बड़े भाई जैसे, उन्होंने मुझे फोन किया, कहा कि अजहर ये जो बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन में डिप्टी डायरेक्टर हैं आरिफ जान साहब, जो मेरे वालिद के साथ ही रहे हैं, जिन दिनों मेरे वालिद बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन में डायरेक्टर एकेडमिक्स थे, तब आरिफ साहब वहां पर एकेडमिक ऑफिसर थे, माफी चाहता हूँ। तो मुझे शाकिर साहब ने कहा, बोला कि ये चाहते हैं कि हाजनी साहब की तबीयत कुर्सी के लिए घर आ जाएं, ये बहुत इसरार कर रहे हैं। तो मैंने कहा आ जाएं। वो डैड के कुछ फासले पर थे, डैड से कुछ फासले पर थे कमरे में, शाकिर साहब भी साथ बैठे थे। तो वो तो खैर ये पूछने आए थे डैड से कि हाजनी साहब आपकी अब तबीयत कैसी है, हम आपकी सेहतियाबी के लिए दुआ करते हैं। तो वो मेरी तरह रो रहे थे, तो डैड ने सबसे पहले उनको पूछा, आरिफ क्या बात है, क्या आपको जुकाम है, नजला जुकाम हो रहा है? उन्हें कहा नहीं सर, नहीं मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो उसके बाद डैड शुरू हुए, बोला कि जब मैं बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन में था, वो कश्मीर टेक्स्ट बुक्स बनाने के हवाले से, उर्दू की टेक्स्ट बुक्स बनाने के हवाले से मैंने कितनी मेहनत की, आप लोग वो सारी मेहनत रायगा कर रहे हो, जाया कर रहे हो, उस तरफ तवज्जो मरकूज करो, उनको दोबारा अपडेट करो, बाकी चीजें करो। तो शाकिर साहब का कहना है कि आरिफ जान साहब बाहर निकले और जार जार रोने लगे। उन्होंने कहा कि ये लिटरली इस वक्त डेथ बेड पर है, बट इस वक्त भी उनको फिक्र अपनी नहीं है, इस वक्त भी उनको फिक्र जुबानों की है कि कश्मीरी जुबान कैसे प्रिजर्व करे, उर्दू जुबान कैसे प्रिजर्व करे, किस तरह हम जदीद उलूम इन जुबानों में अपने नौजवानों, अपने बच्चों तक पहुंचाए। तो वो बहुत कमिटेड थे जुबानों के हवाले से, उनका ओढ़ना बिछोना था ये जुबानें। और दूसरी अहम बात मैं आपको बता दूं कि उनकी जुरतमंदी किस किस्म की थी। उन्होंने अपने इंतकाल से सिर्फ 15 दिन पहले मेरी वालदा को बुलाया, बोला कि कलम लाओ और कागज लाओ। उन्होंने कहा कि आपको हिम्मत ही नहीं है, क्या करना है? उन्होंने कहा कि मेरी कब्र पर जो प्लग लगेगा उस पर दो शेर लिखने हैं, अभी अजहर को नहीं देना, वो छोटा है, वो घबरा जाएगा, जब मैं इंतकाल कर जाऊंगा तब उनको देना। बोला मेरी कब्र पर ये दो अशआर लिखवाना। उस शेर में पढ़ता हूँ, आप सुनिएगा जो कश्मीरी समझने वाले हैं। अमार ओसुम दप्यूम प्रारो,
अमार ओसुम दपियों प्रारो हुकुम में सब्दुम लुगुम नचारे मजहर इंद इंद पकियों में लुत लुत करार कर कर तवार वारे रफीक असिम सेठा त दर्दिल अजीज अवलात टर्ट सथी गुसुम पोशुन सहार तिमसुन यमिस नबी सुंस रुहस में गारे। आज चूंकि वर्ल्ड ट्रांसलेशन डे भी है, आप अदब के साथ वापस आए सभी दोस्त, डैड के सभी मुख्तदर साथी। डैड को बड़ा शौक था कि जो मुख्तलिफ जुबानों में, जुबानों के अलूम है, मुख्तलिफ जुबानों में जो लिखा गया है वो कश्मीरी में उसको लाया जाए, उसका ट्रांसलेशन हो। तो मेरी दरख्वास्त होगी सहित्या एकेडमी के जो ऑनरेबल सेक्रेटरी है उनसे कि इस काम में जरा सूरत लाई जाए। और साथ ही साथ दूसरी रिक्वेस्ट है, चूंकि मोहतरमा संजुक्ता जी भी डैड की एक किताब के हवाले से बात कर रहे थे, तो मेरे लिए ऑनर है कि मैं उस किताब का टाइटल पेज आप सबको दिखा रहा हूँ, अजीज हाजनी द मैन एंड द मिशन। कई साथियों को शायद ये किताब पहले ही मिली होगी जो डैड के बहुत करीबी दोस्त हैं, जिनको हमने कहा था कि इस हवाले से आप लिखे भी अपने रिव्यूज। लेकिन मेरी दरखास्त होगी सहित्या एकेडमी के ऑनरेबल सेक्रेटरी से कि हम मेरे वालिद के 40th पर एक तकरीब मुनाकिद कर रहे हैं हाजन सुनावारी में, जो मेरे वालिद का हमारा अपना आबाई गाँव है, तो अगर आपके लिए मुमकिन हो पाए तो काइंडली उसमें शमूलियत कीजिएगा, हमारी इज्जत अफजाई होगी, हमें बड़ी खुशी होगी, क्योंकि मेरे वालिद के आपके साथ बड़े करीबी ताल्लुकात थे, पर्सनल कनेक्शंस थे। तो मेरी आपसे दरख्वास्त होगी कि अगर मुमकिन हो पाएगा तो उसमें ज़रूर शमूलियत कीजिएगा। बाकी मैं चाहूँगा कि जिस तरह मेरे वालिद नौजवान कलमकार हूँ, अदीब हूँ, शोरा के हवाले से बहुत ही फिक्रमंद थे, उनके लिए एक प्लेटफॉर्म हमेशा मुहैया रखते थे, मैं चाहूँगा कि वो सिलसिला ऐसे ही जारी रहे। और मुझे आपको गाइड करना है, मैं हालांकि हल्के अदब के साथ मीडिया सेक्रेटरी की हैसियत से वाबस्ता हूँ, मुझमें भी मेरे वालिद के जीन्स हैं, मेरी हमेशा कोशिश रही है, जिस प्रोग्राम को मैं दूरदर्शन पर होस्ट करता हूँ वहां पर भी मेरी कोशिश यही रहती है कि जो हमारे नौजवान कलमकार है, लेखक है, उनको एक प्लेटफॉर्म दिया जाए, और जहां भी मैं अपनी हम्बल कैपेसिटी में कोशिश करता हूँ कि नौजवानों को आगे बढ़ने का मौका दे। लेकिन मुझे आपकी रहबरी चाहिए, आपका हाथ अपने सर पर चाहिए, तो मैं कोशिश करूंगा कि जो मेरे वालिद के नक्शे कदम पर चलूं, और जो उनकी उम्मीदें थी मुझसे, या अपने वो भी उनके बच्चे जैसे ही थे, शबनम तिलगामी साहब, या फॉर दैट मैटर अपने शाकिर साहब, अमीन अंकल मेरे, तो इनसे जो उम्मीदें वाबस्ता थी उन उम्मीदों पर हम जरूर खरे उतर पाएंगे। एक दफा फिर बहुत बहुत शुक्रिया साहित्य एकेडमी का और दूसरे साथियों का इस तकरीब को जो वर्चुअल मोड के जरिए हमने मुनाकिद की, इसको यादगारी बनाने के लिए और शानदार बनाने के लिए। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया अजहर साहब। निश्चित तौर पर जो शख्सियत थी उनकी और जो उनके काम करने का ढंग था वो निराला था, और अगर मैं व्यक्तिगत तौर से कहूँ तो जब वो साहित्य अकादमी में किसी कार्यक्रम में या किसी मीटिंग के लिए आते थे तो हमारे ऑफिस में भी बड़ा, हमारा जो सेक्शन था बड़ा हड़कंप मच जाता था, क्योंकि हम सारा काम छोड़ के, क्योंकि वो पूरी एक फहरिस्त लाते थे कि ये काम ड्यू हैं, क्योंकि मेरे पास भी कई लैंग्वेजेस का काम होता है, कई बार हम लोगों से भी काफ़ी कुछ होती है कमियाँ, और लेकिन हाजनी साहब के काम करने का अंदाज ये होता था कि वो पूरी लिस्ट लाते थे, पहले लिस्ट दिया, फिर वो मीटिंग में गए कि मैं लौट के आता हूँ, तब तक ये सारे लेटर बना के रेडी रखिए, हम साथ ही लेके जाएंगे। तो ये जो उनका अंदाज था सब कुछ पंचुअलिटी के साथ काम करना, इस सब ने हम लोगों को भी बहुत प्रभावित किया है। और व्यक्तिगत तौर से भी उन्होंने अभी बीच में एक कार्यक्रम किया, कामराज अरबी कामराज के साथ एक कार्यक्रम में उन्होंने कई भाषाओं के रचनाकारों को बुलाया, और उनका एक अलग ही अंदाज था। उन्होंने कहा कि आपको इसकी अध्यक्षता करनी है, मैंने कहा मैं तो सबसे जूनियर हूँ, बोले नहीं इसमें सब आपके ही पीढ़ी के लोग हैं, आपको अध्यक्षता करनी है। तो ये उनका जो प्रेम करने का अंदाज था कि वो बिल्कुल ही अलग था, और अपने काम के प्रति जैसा सबने बताया कि वो बिल्कुल बेबाकी के साथ काम करना, चीज़ों को सही समय पर करना, ये उनका बहुत खास अंदाज था। मैं भी उनको याद करके बहुत दुखी हूँ। बीच में एक श्रद्धांजलि सभा आयोजित की थी, उसमें मैं शामिल हो सका था, आप सब यहाँ पर आए और हाजनी साहब को याद किया, हमारे परिवार के बहुत ही महत्वपूर्ण सदस्य को आपने याद किया, उन्हें अपनी खराज अकीदत पेश की, इसको सबके लिए हम बहुत आभारी हैं। हम साहित्य अकादमी के सचिव डॉक्टर के श्रीनिवास राव जी से भी अनुरोध करते हैं कि वे औपचारिक रूप से आप सबके प्रति धन्यवाद ज्ञापित करें। धन्यवाद अनुपम जी। अजहर जी, आप जो भी कहा हम लोगों ने जरूर, हाजनी साहब का जो जो काम पेंडिंग है और उनके बारे में वो सब हम करेंगे, ये आश्वासन देता हूँ। क्योंकि जैसा भी अभी हमारे कलीग अनुपम जी ने जो कहा, हाजनी साहब
एक शब्द में कहना है तो एक बड़ा टास्क मास्टर है, टास्क मास्टर कहना चाहिए, जो काम को प्रति मतलब आज होना है तो आज होना ही है, जब तक होएंगे नहीं तब तक मतलब पीछे पड़ा रहते थे, वो एक बहुत अच्छी बात है हमारी एक एम्प्लॉयज के लिए भी एक अच्छा रहता था, कोई अगर कोई कन्वीनर या कोई मेंबर इस तरह से पीछे पड़ के काम निकलवाना ये भी एक अच्छी चीज है। हम लोग हमेशा उनकी जो हर चीज को पॉजिटिवली लेते थे। और दूसरी हम लोग अभी रिसेंटली हमारे एग्जीक्यूटिव बोर्ड जनरल काउंसिल मीटिंग हुआ है और हाजनी साहब का जो उस मीटिंग्स में ना होना बहुत ही एक सभी लोगों ने महसूस भी किया रिसेंटली अभी मीटिंग, क्योंकि उनकी मीटिंग की में जो उपस्थिति है वो हलचल जैसा भी अनुपम ने कहा वो अलग ही चीज होती है, मीटिंग में हो या बाहर ऑफिस में हो। सो इस तरह का एक बड़े एक मतलब जो मैंने कहा टास्क मास्टर करके, इस तरह का जो व्यक्ति स्कॉलर तो है ही, लेखक भी है, सभी विधाओं में तो है, उसके अलावा भी एक एडमिनिस्ट्रेशन की उनकी जो काम कराने का जो अंदाजा है वो बहुत ही उम्दा है और हम हमेशा मिस करते रहेंगे। और हम साहित्य अकादमी का परिवार और साहित्य अकादमी के सभी सदस्य हमेशा हाजनी साहब का फैमिली का सपोर्ट में खड़ा रहेगा और उनकी जो उनके द्वारा संपादित किया हुआ किताब भी बहुत सारे हैं और उनकी जो पुरस्कार मिला हुआ किताब भी गौरीशंकर रैना जी उसको हिंदी में अनुवाद भी कर रहे हैं, कर दिया और भी बहुत सारे लैंग्वेजेस में भी हो रहा है। उस सब जितना भी है उनकी एक फिजिकली हमारे बीच में नहीं है बायोलॉजिकली, लेकिन उनकी उपस्थिति को हम हमेशा महसूस करते रहेंगे और जो जो काम उनके हाथ से होना था जो पेंडिंग है और वो सब हम संपन्न करेंगे, यही हम उम्मीद करते हैं। और आप लोग सब इतना समय निकाल के मतलब जिस तरह से मतलब आप लोगों ने व्यक्त किया वो इससे पता चलता है कि हाजनी साहब का जो हाजनी साहब का प्रति आप लोगों का सबका जिस तरह से प्यार है, मोहब्बत है और उनसे जो लगाव है वो महसूस हम लोग कर सकते हैं जिस तरह से आप लोगों ने अभी कहा। इन्हीं के साथ सबको पुनः एक बार धन्यवाद करता हूँ, खासतौर से अजहर जी आप हम सब आपके साथ है और कोई भी चीज हो आप हमेशा निसंकोच बताते रहिएगा, उनकी जो लिटरेरी लेगेसी है उसको हम कंटिन्यू रखेंगे। धन्यवाद, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया अनुपम जी, थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, धन्यवाद धन्यवाद सर।